is very much important. Suppose you go on a raid, or suppose you are working in a forensic science laboratory. So it will be very much important to you to preserve the evidence first, because if you don't preserve the evidence, it will get vanished very soon, very soon. It's just a fraction of a second. You can also imagine that you, if you go to any type of, you can say, raid scenario, or you are working on a cyber forensic science labs. So even when you just click on shutdown, everything will be deleted and all the evidences will be gone. So they play a major role. Preservation play a major role, first of all, because if you have not preserved the evidence well, everything can be vanished and you will be in problem. So preservation is very much important. So how we preserve, first of all? Suppose you work on any device, your first task will be remove network. Even you are working in forensic science labs, or you are working in any type of raid scenario, or any type of digital forensic type of thing, your first task will be remove it from the network. So what will happen when you remove it from network? It will not have any connection outside the, you can say, your premises. So nobody will be able to alter or modify any type of thing. You also know if we modify any type of thing, how much it can change the case or any type of thing. If you are able to manage the, you can say, alter the evidences, anything can be go worse. So you have to take care that preservation is the topmost priority. So you have to remove the network first. What will happen if you remove the network? It will go in a sandbox position. What is a sandbox position? Basically, sandbox is a testing environment in which it do not affect outside environment. So basically, it is a complete separate environment, but you can test anything in this that environment and it will not affect the outside environment. So when we remove the network, what will happen? It will just disconnect my device from my outside world. So nobody will be able to control my device. Suppose I am having an Android phone and I turn on my device, and somebody else who is having my Gmail ID will be able to delete all the data present in my phone. Similarly, in my laptop also, if I am having a good connection, if I am having a remote connection to my, you can say, laptop with quick support, AnyDesk, and a lot of apps are there, which I can't even name. There are thousands of apps. Basically, the most famous apps are AnyDesk and Quick Support of Microsoft. So these two apps can be used in laptop also if somebody else is connected to that network and your network connection is on. Basically, he can delete all the evidences which are required by you. Yes, there is a one major aspect of recovery also. We will take, I think tomorrow there is a session of recovery also. Recovery also plays a very major role, because just think from a criminal mind. If you are a criminal, your first task will be just hiding the evidences. If you go on a crime scene and you are a criminal, you have just killed somebody or murdered somebody, your first task will be just removing the evidences, whether it is a knife or whether it is a gun. So in digital world, the only thing left is deleting. So deleting is the major aspect that every criminal will try to delete. Firstly, whenever I just go to any type of this type of scenario where there is we need very small amount of time, the first task that anybody will do is deleting the data, the maximum that can be possible. And they delete it from recycle bin also. Yeah, it is possible to recover all the data, but yes, we will take care of into tomorrow's session everything, that how recovery is done, how it is started, how, from where it is recovered, everything. So first is preservation. Whenever you will be go to any type of, where is my mouse cursor? Okay, so it is here. So first point will be videography. I think in forensic science also, videography is done first before anything. The whole videograph is taken of the whole scenario, of the whole crime scene, that this is the crime scene and these are all the persons available at this scene and these are the police officials and all these things. So videography is very much important for further investigation, in future investigations also, and in court of law also. So videography plays a very much important role and it should be done first before anything else. Your second thing will be remove interaction
So your second task will be removing interaction. Just say them to stay aside from the crime scene so that nobody will be able to just use the device. Basically, if you are working on a, suppose you are working on a lab and somebody else is working on your PC. So you want, you can say a proof. So you just have to firstly videograph and then just say to remove the interaction so that he cannot delete what he has done. Or he cannot just switch off this, you can say smartphone or the laptop or whether it is whatever type of thing it is. So this is the preservation part basically. Hash values are majorly used. What is a hash value? Let me show you an example of hash value, how hash value works. I have a software called HashCalc. The major software will be having a, you can say, a combined software with this hash calculator. Whether you used Magnet Axiom, whether you used Incase, whether you used Oxygen Forensics, whether you use FTK XR Data Imager, and a lot of softwares are available in the market. I will show with practical also. There are three options: hex string, text string, and a file. We will take example of text string and we will go with file also. Suppose I am having my name. Suppose my name is Mr. Cyber. So we will just click on calculate. I have a long number. This is MD5 hashing. This works on cryptography. New. MD5 is a algorithm of cryptography which works on encryption and decryption. So this is the key I have generated and this is the hash value I have generated and I have stored. So whenever you will be doing any digital type of thing, whether it is in your forensic science lab, whether it is your computer practical, whether it is your college practical for digital forensics, your first part will be imaging and hashing. And hashing will play a major role in checking the integrity and authenticity of the evidence. So suppose this was the, you can say, the text string. And I will just remove the capital R with small r. And now type on calculate. Now, if we just compare the two strings, you can get to know how much different it is. So now it will be easy for you to compare. I have just stored them in big formats. So you can easily just have a look that just interchanging a capital R with a small r, this much amount of data is changed. So it is very much easy to detect that you have altered the evidences. Suppose somebody is, you can say, copped up with police officials or law enforcement agencies to alter the evidence, or you can say change the evidence or delete the data from the evidence. It will be very much easier for a forensic science expert, digital forensic expert, to know that this file has altered. So basically what happens when the device reaches to you, your first task will be create an image of the device. What is imaging? Now let's jump on to imaging first. Imaging is creating an exact same replica of the device. Suppose you are having a phone or you are having a laptop. Imaging will create an exact replica of the device what you are having. Let me give you an example. Okay. This is LG device image. Let's take example. So this device was last accessed at 4 January 2021. And modified at Wednesday, February 18, and this Monday also January 4. So there are two dates. One is modified. It is February 18, 2015. And one is created. It is January 4, 2021. Suppose you want this evidence and you go to a crime scene or you are working in a forensic science laboratory and you just copy this thing to anywhere. Let me just copy it here. Let's wait till it gets copied. So yeah, our file is copied. And now if I go on its properties, you can easily see that the accessed date and the created date is changed. It is January 23, 2021, and the access date is also January
February 2021. So basically, it will create a large mess for you. Basically, you can even get a good type of punishment also for this type of thing. And you can expelled also from the, you can say, scenario, whole scenario. And you can even be resigned, basically given resignation also. Basically, this is the actual alteration of the evidences. The access date is changed. The creation date is changed. So this is how the major type of, you can say, errors are there in digital forensic field. So you should know the procedure, that what is the procedure and how everything is working. Even if I just create the hash value of these two files, the hash value will be different because the created date is also changed and the access date is also changed. So if the hash values are changed, I can easily see that something has been wrong with this file. Oh, sorry, my Google has started. Okay, so if I want to calculate image of this file, suppose I wanted to create, just click on file and click on this, and it was in my D, I think. Yes, it was in my D, and just click on LG device and just click on open and then just click on calculate. It will take some time, but yeah, it will do the work. Let's see if there are any questions. First of all, we have to photograph the desktop. What is running on the desktop before disconnecting the network to the system? Yes, complete videography is there. Yeah, anything can be done. Videography and photography both can be done, but videography is very much important. Photography can also be done. So you can see it has generated an hash, and I can just pen down this hash value on my, you can say, report, which report I am creating, and then I can use it further on. Hash values play a very much important role because they have a very huge life. Basically, when there is a crime scene, then all the evidences are, you can say, seized and then sent to FSL. When reaching to FSL, somebody there is creating only imaging part. So then he will create first image, then he will just forward it to the investigation wing, then he will check that whether there is no alteration or not after imaging. Then after he will also send out the, you can say, the same hash value to the court of law. Then court of law will also check that whether this evidence is authentic or not. Then also, if the party claims that the evidence can be, you can say, not authentic, so then also the hash value comes into existence to verify and authenticate that, yes, this evidence is very much authentic and this is very much trustworthy. So this is the main use of hashing. So this is how preservation is done in digital forensics. So in digital forensics, the hashing is very much important. So let's start hashing. Okay, so I've written wrong spelling of documentation. So I think hashing is clear to everybody till now. Then the part is identification. Identification is also very much important because digital forensics is a very dynamic field. You are using a software today, it can get expired tomorrow. The technology we are using today will be obsolete, completely obsolete, six months later. So you need a very dynamic. So it is a very dynamic field, and you should also do this type of stuff like webinars and attending seminars and just going through the YouTube news articles and everything, because it is very dynamic field. Suppose I am using Android 10 and I am using the tools that are available for Android 10, but 6 months later it will be upgraded and my tool will not work on that thing. So updation is very much important in this field. You should be updated, you can say, regularly, in a month, in every, you can say, every week, two times in a week. So this should be done actually in digital forensics. There are a lot of tools available which are obsolete, which are of no use, and which were considered as the god of digital forensics, and they are of no use till now, as of now. So you should know the exact identification, that this is the current scenario and this is the tool that is available for current scenario, and this tool can do this type of work. Suppose I am working on you can say WhatsApp is using Crypt 12, I think, and there are very few tools that are available for that. Even for iOS 14 is there. There are, I think, only 3 or 4 tools which are available to, you can say, do everything on that, like bypassing, lock, and all this stuff. Like, I think Belkasoft is available. I think Oxygen Forensics is also there. And one more tool was there. I don't recall the name. But yeah, Belkasoft was the first one to do this. In digital forensics, we are having both hardware also and software also. So if you
Want to know how hardware look likes of imaging? Table U imager. I will give you overview of both the imaging. So this is how a TX1 imager look likes. These are the ports. There are input ports and there are output ports. Both the ports are available and a lot of connectors are there. Whichever your hard drive type of it is, it can create an image. Whether it is a network, it is a C type, it is a micro USB, it is a normal USB, it is a 3.0 USB. So this is the exact thing. So this is the power cord. Just let me show you. So this is the power connector and this is the main thing that is happening. What is this thing? This is a write blocker. Let me give you an example. What is write blocker? Where is my paint? Control S. Open press. Fill new. So what is a write blocker? Suppose I am a hacker. HAC. And I know that one day I will be caught by, you can say, in a raid by special officers, by crime branch officers, or by any forensic science laboratories. I know I will be caught someday. So what I can do, I can create a virus that whosoever will connect my hard drive to his device will get burned, or his device will also get infected. And suppose if I'm a criminal minded person, I can do one thing. I can create a virus that anybody who will connect this hard drive for imaging to his drive, his complete system will get infected from my device. And now I will be having everything. And now you can see that how much a lot of information I can have from a single device. Suppose I have infected a device in forensic labs. So first thing I will be getting is the exact location that where they are doing this type of investigations. I will get the investigation first. Oh, sorry, location first. So the second thing will be I can very easily get that which is the network it is connected to. And one more thing I can easily recognize that what are the devices connected to that network. So I can create a full list that this number of people are working there. They are using these devices. They are having this IMEI number, and I can do a lot of stuff if I am able to infect the system. So what is a write blocker? It just stops the hard drive from writing anything to your main device. So this is your TX1, and there are a lot of softwares. Yeah, like TX1 is there. UFED is there, and a lot of softwares are there which are available for this type of imaging. So what will happen? Write blocker WB. So what a write blocker will do, it will not allow your hard drive to write or to do any type of thing to your main device. Basically, it will not allow input or output. It will only allow input. So basically, your hard drive will not be able to, you can say, give any command. It will just be used as a dummy for storage. And you can easily just get out the storage from this whole, you can say, your infected drive or your hacker's drive, or you can say it anything. So this is why write blocker is very much important. If a criminal is very sharp-minded, he can use it for his, you can say, for his malicious purposes, and it can infect you maliciously. Write blocker. Let's jump on to software recovery. What is software recovery? Oh, sorry, software imaging. Let's see if there is any questions, first of all. Okay. Yes, feel free to ask. I'm available here. It's a good resource to ask any questions, any doubts, anything. So the main software I'm using is Access.ftk Imager. It is a very good software, very old software, and getting updated very quickly. So this is the interface. Suppose I connect any of my device. Let's click on file. So this device is able to collect both the memories, your volatile and your non-volatile, both. Here is the option for non-volatile memory, capture memory. If I click on capture memory,
it will ask for the destination path where I want to store my, you can say, the volatile memory. Suppose I click on desktop and I click on OK, then it will ask me for the name, that what type of name I should do. If I want to rename it, I can rename it as non-vol-mem. So just click on capture memory and it will start capturing my RAM. So it is showing me my RAM, that how much non-volatile memory I have. This is the 10 gigabit. So it is dumping my RAM. So let's wait till the process gets over. Is Kali Linux friendly? Basically, Kali Linux is very much friendly, and you can use Parrot OS also, Black Arc also, Swift also, and there is Kane OS also, and there is, I think, Black Arc is also very good. You can use any. Parrot OS is most user friendly till now, I have find out, and you can use any software. And if you are a digital forensic professional, you should have a Kali Linux, a live persistent drive, whether it is a Kali Linux, whether it is a Parrot OS, whether it is anything. A live OS is basically plug and play OS, wherever you will be going, you will be taking that USB with you, and just by connecting and just by booting, your whole system will be with you. We need any software to install it in our host system for data recovery. We need any software to install in our host system. Basically, it is a hardware. Write blocker. There are a lot of hardware. Write blockers also present. So these are the type of hardware write blockers. What if virus is to design to affect write blocker, will get affected? No, it cannot affect write blocker because there is no use of write blocker. Basically, write blocker is just used to stop all the commands that come from dead hard drive. So I don't think it is possible to, you can say, infect write blocker. What if virus, the security protocols have changed and Kali Linux does not allow live persistence these days? I think I'm having live, you can say live USB, you can have a disk image, or you can, if you are from security field, you can easily download image of Kali Linux live, and you can do that very easily. I can guide you, you can follow me on LinkedIn and ask for your queries, because it will take time, you also know. It is very much easy to create a live disk, very much easy. So you can see non-vol-mem is here, and it has captured all my RAM, all my processes that are running, like OBS Studio is there, Google Chrome is there, Notepad is there, Paint is there, and Access.ftk Imager is there. If I am a good digital forensic, you can say professional, and I am having all my tools like Volatility to, you can say, access this memory, so I can easily find out that what tools that this thing that this person was running. So I can easily find out that this was the software, and then I can easily create the logs also, and then I can start investigation that this type of thing the person was doing. So let's start capturing non-volatile memory also. Create on file, click on add evidence item, click on physical drive. So it will ask you for the physical drives. Currently, I'm having two drives. One is my SSD, 240 gigabyte, and one is my 1000 hard drive, my normal drive. So I have to just select and click on finish. Suppose I click on 240 and I click on finish. It will start loading. Okay, and create disk image, and you can then also select out logical drive, image file, or contents of a folder to export out. This is if you want to export out. Suppose again I click on 240 gigabit. Now I have to select the image destination, that where the image should be saved, and what type of format it
should be in. Like raw format is there .e01. I will prefer .e01 because it is very much, you can say, convenient for many of the tools. I click on next. I just give the case number. Suppose the case number is 293, something like this, and the evidence number is something like this. Unique description, good condition, and the examiner, Mr. Cyber, and the notes. If you want to add the notes, and just click on next, and then image destination folder, and all this stuff, and you can just click on start, and then it will just start imaging. So this is the complete process how imaging can be done very easily. Now let's shift to extraction also and documentation also. Let me just take questions if there are any questions. There are software write blockers also present, but they are not that much efficient. That much efficient a hardware write blocker is, and they will not. They will never be that much efficient. So you said begin your journey in class 10, which was your first operating system. I think everybody will be using Windows in class 10th. So I started my journey from class 10th, from Windows. I will share my journey also tomorrow, I think. Let's just concentrate on practical part also for today, as of now, because I want to give you as much as practical knowledge as I can, because nobody will, very few professionals are there which will be eagerly, you can say, wanting you everybody to gain practical knowledge. Everybody just come and just complete the every digital forensic part from for just by theory. So I want you to gain the practical scenario. So there are a lot of paid softwares also and open source softwares also which are used for extraction. In paid softwares, Magnet Axiom is there, InCase is there, Oxygen Forensics is there. These are the paid tools and are high paid tools. And there are some free tools also, like Autopsy is there, and a lot of tools are there. But Autopsy is considered as the one of the best tool in open source. What is open source? Open source is basically which is, you can say, open for the community. It is completely free. They do not charge anything. If you want to donate, you can donate also. But if even if you don't want to donate, you can easily download it. Just go on Google and type Autopsy download. You can easily find out Autopsy download. Now it just click on download 64-bit to 32-bit as per your system, and you can easily start using this Autopsy. This is a very efficient tool. Just let me open it. Autopsy. Let's wait till it gets started, till I cover some part of the documentation part also. So for documentation, I cannot show the practical documentation. I will just cover theory. So for documentation, I'm telling you the complete basics. First of all, diagrams. Diagrams will play a major role. Just if there is, you can say, a device you are having, make the diagram that how much drives they are connected, how many RAMs are there, how many slots are, you can say, engaged, how many slots are free, how much services are running. So diagrams will play a major role. If you are on a RAID, that how much tables are there, how much open systems are there, how much off systems are there. So diagrams will play a major role. Then for seizing, tags will be very much important. There will be a large number of devices, and it can also happen that all the devices get mixed up. So it will be a mess for you to just separate them out. So tags are very much important. For tags, we mostly use sticky notes. I use sticky notes. I don't know about others, but yes, most of the professionals I have seen, they use sticky notes. Then diagrams is done, tags is done. Then the next thing is in documentation, sign.
So you should have a signature of the person whom home device you are capturing, signature of the IO. What is IO? IO is basically investigation officer who is with you all the time, and you can also be the IO. So you have to basically take the sign of IO to just verify that all this process has been done under the IO supervision, and supervision is responsible for any type of, you can say, there are a lot of processes. So signature is very much important. Hash value if you have created. Devices. This is in documentation. Devices that you have seized. Devices with s.no. If you have seized a computer, so you have to just give two different SNO. Basically, SNO is serial number of your cabinet, also motherboard, and this serial number of your, you can say, storage. The basic storage is considered as your ROM, which is your hard drive. So there is a serial number on your hard drive and one serial number is in your motherboard. So you have to give both the serial numbers. If there is laptop, you can just give one, and even if it is mobile, you can just give IMEI for phone. So after this process, your seizing part is done, and in documentation, then if you are in investigation wing, then preliminary investigation. Let me just show you the basic practical till it will also take time to load. I am clicking on new case. Okay, it's stuck. Nice. Okay, it's working. So case number, you have to give, it is the complete scenario that how a digital forensic professional will work on an environment. Firstly, I will give a case number. Suppose this is a case of Delhi, DL, and 123, and my name is Mr. Cyber, and 456. And it is just a dummy, but yes, there will be a case number you will be having before doing any type of thing. So there is two type of option: case type, single type, multi type. Suppose it is a very big crime scene, so multi user can also be done. And in multi user, you will be having multiple users to assist you, to work together with you. Again, case number, again type, anything, DL123, Mr. Cyber, 456. Piyush, okay, my number has been leaked. Very nice. Piyush Kosh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Notes, if you want to bring up with any notes, your name or anything, just click on finish. It will start creating a separate database for your case, with your case number, with your name, everything. Then you have to input out. Just give me a second. Then you have to input disk image. I'm clicking on disk image. I'll click on next. It is asking me for the source. I have this LG device and I will click it on open, and I will just click on next. It will ask me for the, you can say, hash lookup is also there, recent activity is also there, and a lot of other extensions are there which you can use. Non-files to be executed. Process data source added to a local database. Finish. So it has started analyzing. It will take some time till we complete our documentation part. You can see in down right corner, 4% is done. The process bar is there. We can even do this work right now also, but we should wait for the analysis part to get the most data as much as we can. Just give me a second. What's carting? Where was my documentation part? So preliminary investigation is the first thing, that whenever you will be getting any type of device, what will be your preliminary examination, that just in your first sight, that yes, this is the thing, and this is the main evidence that can be taken, and this is the main evidence I can work on, and this can be the, you can say, strategy criminal must be working on.
So preliminary investigation is very much important to filter out the, or you can say, scope of investigation. Then the thing come, major findings. Strategy used. So major findings is also very much important. You have to filter out that what is the major findings that can prove that yes, this is a crime and this crime has been done using this strategy. And then the thing comes, strategy used. So basically you are a digital forensic, you can say professional, but the in court of law there cannot be, you can say, this much of professional expertise in this field. So you have to just explain them in layman language that yes, this is the technology they have used, and that this thing they have used, and that how it affects the, you can say, IPC, and then this is the main evidence that proves that yes, this is a criminal and he has done the crime. So strategy used and how to explain that strategy is very much important, because if you just write down the professional words, so even the advocates and the judges will be, you can say, everything will be bounced over their head that what is this thing, we sort of don't know anything about this. So you should just concentrate on explaining your that strategy as easy as possible, so that it will be easier for them to take a decision. So your major findings will play a major role, and strategy will also play an equal role, because your major findings will prove that yes, it is a crime, and strategy used will be used to just show that yes, it is a crime, and how it is a crime, and how it can be easily understood by a common person that yes, it is a crime. So these are the very much important factors, and the you can end up your documentation by just returning all the evidences and just with their hash values and with all the case files and with all the, you can see your final, you can say, observation is type of final observation is there, and you can end up your documentation and find, and you can just submit it with all the documentation and with all the signatures, with all the stamps that are needed. Sir, you have begun. Let's jump to autopsy. I think it have been loaded. We have a very few time. Let's just concentrate quickly. So my device is loaded. These are the files my device is having. Orphan files is there, FAT, FUN, FAT2, MBR, unallocated basically. Android secure, Android DCIM download, notifications, and lost DIR. So you can see keyword search is, firstly, let's just see timeline is there. What is the timeline? Ingest is still going on. Okay, so this is called as ingest, which I called process, because for you, ingest is a separate thing. And you cannot just gain out a lot of important points and, you can say, terms. So this is called ingest, which is going on. So it cannot show the exact timeline. So it is just asking me that I want to continue or I want to cancel and wait for the ingest. I will click on continue. So it will show me a timeline. Let's just see. So this is the timeline that how and when the... Just give me a second. Okay. So this is the exact timeline that when the device, when the files were created, when the files were accessed, and when the files are used. You can easily see there is, let me just full screen it. You can see there is 1983 also. One file was from 1983. So you can consider it as a malicious file, because I don't think so that one file was created this much date and all these years were empty. So you can consider it as a malicious activity, and you can just search on this also. And there are separate timelines also. You can consider them also if there is spike on some, you can say, year, like there is a spike on 2011. So it means a lot of work and a lot of files are attached to year 2011. So it can also be a malicious activity. And there are a lot of things attached to it. Let me just close the timeline. There are a lot of resources that you can use in autopsy, like keyword list, keyword search is there. Suppose you know the criminal was using Bitcoin, so you can just search Bitcoin, and all the search history related to Bitcoin will be available to you, and it will be very much easier to you to work on a case, because it is very much difficult to work on a device having 1 terabyte of space, 2 terabyte of space, and even 500 terabyte of space. And just
have a look at how much big this device is. This is not even 1 gigabit, and it will take you around 1 day if I don't give you any type of hint. So it is only 679 megabits. It is a very small image. And the amount of data that can be inserted in 679 MB is very much huge. You can see only 54 part of analyzing is done, and a lot of stuff it can store. Okay, so keyword list is there, keyword search is there. These two are the one of the most important tools, because if you don't know that what you have to search for, then you will be just scrolling out the whole data. So you have to first filter out that what evidences you want to search for. So that should be your main goal. Automated report also. So discovery is there, timeline is there, geolocation is there. What is geolocation? Okay, images and videos are there. You can out the warning images. Yes. So images and videos are there. It will just search for the scanned image, and it will just filter out all the images that are present, images or videos which are in media format. So this is used for this. And then there are separate options here also. Option is for file types. You can separate out with file types also. By extension, by MIME. What is by extension? Extension are basically the part that is after dot. It can be PDF, JPG, your MP4, MP3, .exe. And there are all separated. Like for executable files, .exe is there. MSI is there, CMD is there, .com is there, BAT is there, RAG is there, SCI is there, DLL is there, INI is there. For images, JPG, JPG, PNG, PSD, and a lot of extensions are there. Basically, this will just separate out your evidences. Suppose you are searching for an image and you don't know the name, so you can use this filter. So the filters will play a major role in just scoping out your scope of investigation to, you can say, save your time also and to create a good report. So you can just go on the images and you can just have all the images that are present. So this is a file type, and there are and you can separate out with size also. Like if I click on MB size, there are options for 5 gigabit, 200 to 1 gigabit, and 1 gigabit plus. So you can easily filter out. Suppose you are searching for a movie, you need a movie will be more than 500 megabits, so you will just go on 200 to 1 gigabit. So it will be easier for you to search on. Suppose you are having an image, you definitely know that it will be lower than 550 megabit, so you can just filter out less than 50 megabit and you can easily filter out. The results are there, EXIF is there, metadata. Okay, everything is done, I think. So let me just take one more example, deleted files. Deleted files plays a very much important role, I have shown you, and it is very much easy to filter out the deleted files. You can just click on all the systems and you can have all the deleted files that are deleted till now. All the deleted files with their timestamp also, if I'm not wrong. Yes, timestamp is also there, modified time is there. And the you can say the place where they are stored, their location, their hash value, MD5 hash is there, and a lot of other parts are also ready to it, and you can just follow these steps also to walk through them. Okay, so it's already 12:27, and we are having another session on, I think, 1 o'clock. So we'll be taking questions as of now. What is carding? So what is carding, or what is carding? C-A-R-D-I-N-G. Sir, can autopsy tell what file is deleted and when? Basically, it is very much difficult to tell that when the file is deleted. We will cover it in recovery part. Don't worry about this. If an IBM fraud has happened, then what will be the evidence? What will you call it as IBM? What if extension of image is changed? Will it take as malicious file by autopsy? No. If the extension is changed, autopsy will still be able to analyze it. Basically, autopsy supports a very large number of extensions. But if you change the extension manually and you just type MP4 in the extension, then an autopsy will not be able to recognize it, because MP4 is a video format. IBM fraud. Let me just stop sharing my screen first of all.
come up with your questions quickly. I'm giving 2 minutes to come up with the questions. Okay, so IBAN frauds is related to financial. So in financial, you should know tally. You should be a good in forensic accounting. Yes, you should know tally, and there are a lot of more softwares that are related to accounting. So if you tell me about evidences, the main evidences, what will I be looking for in IBAN, basically in financial fraud? The first thing I will be just let me just take with step by step so that everything will be refreshed in your mind. Firstly, I will seize the device. Then I will create a... Okay, left this part. Then I will take this question also. Then I will create an whole image. Then I will create an hash value. Then I will create out our whole document that these are these seized. This is the image. This is the hash value. Then I will start searching for the evidences. My first evidences will be the Excel sheets that they will be having, their tally system, their logs. Their logs will play a major role. That what are the devices connected, what are the networks they are using, what are their search history, and all the things related to it. Then I will capture logs of tally, that when they are using tally, when they have changed anything, when they have modified anything. It is very much easy if you are having any type of logs. And in financial, I will be looking for if you think from a digital forensic mind, I will search for the evidences like USB stick and you can say hard drives. So they will also play a major role. I will go with the recovery part also, because as every criminal will try to delete the evidence also. And then I will go with the modified data and all this type of data. And the major artifacts that I will be considering are Excel sheets and tally data. Because tally is very much, you can say, efficient tool in the accounting, all the accounting type of work. I have done forensic accounting also, I think, 2 weeks, I think, for income tax. It was a very good experience. What if extension of images changed? Will it taken as, okay, this part is taken. If hard disk is crashed, then the data can be recovered or not. Basically, even if you burn the hard disk, we can recover the data. This is called digital forensics. Crash is a very small thing for us. So image file extension changed to MP4. Does it remain unrecognizable or video file? So image file extension changed to... it will remain as unrecognizable, because you can easily recognize it also if you are good in digital forensics. Suppose... Let me just show you an example how actually digital forensic experts are very much intelligent. Hex value for image. Okay, hex values. Okay, what was that part? Values by extension. Color picker, no, I don't want. Oh, this is a list of signatures. So you can go through this also, list of signatures. It is very much good. So it's from Wikipedia. It's taking a lot of time to load. Just shift to JPG. I'm just shifting to JPG format. Where is JPG, JPG, JPG? So there are a lot of extensions you can just figure out. So this is JPG, JPEG. Let me just take an example. This is PNG image. What is the extension for PNG? PNG, PNG. So you can easily see PNG is here. We are having Hex Editor Neo. I will open it and I will assign PNG image to it, and then we can easily analyze it. Just give me a second. Just assign me this PNG file to this and just click on this. And where was, you can see 89504E. Close, it is asking for update. 89504E.
4E. So this is the file signature every file will be having. Even if I just change the extension, nothing will be changed in this extension, basically in this thing. And here also you can see PNG is written and you cannot change it. It is hex values. So you can change it, but by just changing the extensions, it cannot be changed. So this plays a major role. If the file is undetectable or undiscoverable, we can easily find out that you have changed this extension or this file is crashed or something. Oh, sorry, my screen sharing was off. Sorry. Just give me a second. So I think my screen will be visible. You can just follow up with list of file signatures. It is on Wikipedia. And you can just search for the PNG image or whatever file you want or whatever extensions you are having. Suppose it is 895040. I think it will be visible for you now. And this is Hex Editor Neo. This is here. And I opened it. Let me open it again. And I will assign it a PNG image to it. This is press.png. I will assign it to my hex editor new. And it will show me 895040. So this is how I can verify out that it is a PNG file, that it is a JPEG file, or whether it is an MP4 file. Then I can easily change extension by myself, by manually, and I can easily figure out that how this will work. So this is how you cannot get out from the crime scene by just changing the extension. You will be having footprints, whatever you will be doing. So I think we should end the session. We should take a 25 minutes break. We are having a session from 1 o'clock from Pawan sir. So thanks for joining everybody. Thank you, sir. Thank you so much for sharing with us about in-depth knowledge of digital forensics. Thank you so much. So now it's time to fill up our empty stomach. So we'll have a lunch break and we'll resume the session after a lunch break. And we'll meet up at 1 p.m.
Dear participants, we are starting with our training session 2 in 2 minutes.
So now we are beginning with our training session two. This session will be taken by Mr. Pavan Sehlot. So I request you, sir, to please take over the charge of this session. Sir, kindly unmute yourself. I'm audible? Yes, sir. You're audible now. Sir, you're muted now. Just share my screen. My screen is visible? Yes, sir, it's visible. Hello, good afternoon, everyone. And thank you very much for giving this opportunity in Galgotia University. And thank you very much for all staff and all the members and the teachers of this university. And I'm Pavan Chaudhary. Basically, I'm from Haryana. And in this session, I gave a brief description about the cybersecurity, ethical hacking, and all the importance of cybersecurity, cyber crimes, as well as cyber flows happens in nowadays, as well as in this pandemic also. So just wait a minute. So first I discuss about myself. Who am I? I'm cybersecurity researcher, penetration tester. I'm also the intern of Gurugram Police Cyber Cell, also the intern of Noida Police Cyber Cell. I also have a organization named as Mission IT Education, where we provide different webinars, trainings about the cyber awareness, cyber security, ethical hacking, bug bounty. And you can also join with me by LinkedIn ID. So in this webinar, we discuss about the concepts of ethical hacking, cyber security, cyber laws, and the importance of cyber security in our life. Everyone should know about the cyber security. Everyone should know about the cyber laws, cyber crimes, because every person wants to be the hygiene. So everyone should be hygiene, because it's kind of practice and the steps to secure yourself. So इस session को हम हिंदी इंग्लिश बहुत दोनों में करेंगे ताकि दोनों के सभी के लिए complicated ना हो ये चीजें और इजिली आप समझ पाओ. So हम hacking के बारे में discuss करेंगे और cyber security के अंदर ethical hacking का क्या role होता है, cyber laws के बारे में discuss करेंगे और the main thing is that is our topic, that's cyber hygiene. So सभी को पता है कि हाइजीन होना बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अगर हम हाइजीन रहेंगे, हम सेफ रहेंगे, सो हम कहीं ना कहीं डिसीजेस से बचे रहते हैं और जल्दी से इफेक्टेड नहीं होते किसी भी डिसीजेस के केस में. तो वैसे ही हमारे साइबर सोसाइटी के अंदर एक वर्ड है, दैट इज साइबर हाइजीन. सो इसका मेन जो मतलब होता है वो है हमारा कंप्यूटर्स और उससे रिलेटेड डिवाइसेस को मेंटेन करके रखना, उसकी हेल्थ के बेस में और उसकी सिक्योरिटी को एनहांस करके रखना. सो इस केस में हम बोल सकते हैं कि वी शुड बी साइबर हाइजीन.
और इसके अंदर हम एक डेली रूटीन अपनाना पड़ता है ताकि हम अपनी आइडेंटिफिकेशन, अपनी इंफॉर्मेशन, अपने क्रेडेंशियल्स को सिक्योर कर पाए। तो इसके अंदर जो इंट्रूडर्स होते हैं, जो अटैकर्स होते हैं, वो हैकर्स होंगे, साइबर क्रिमिनल्स होंगे, साइबर टेररिस्ट हो सकते हैं, और इवन जो किसी को भी परेशान करने वाले साइबर बुली के जो साइबर बुली करते हैं, साइबर यूस्ट्रोपिंग करते हैं गर्ल्स के साथ, अक्सर ये चीजें होती हैं। तो उस केस में हमें अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं। ये जो सेशन है ये सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, बिकॉज साइबर हाइजीन और साइबर नेटिज्म इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग और शुड बी अप्लाई फॉर एवरीवन, और ये हमेशा अपने सब्जेक्ट में होना कंपलसरी है, बिकॉज इंडिया इस चीज में बहुत पीछे है अभी। और हम बात करते हैं अलग कंट्री की, लाइक रशिया, लाइक इसराइल, तो उनके अंदर यही चीजें स्कूल के टाइम से स्टार्ट कर दी जाती है। सो इस केस में आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है। साइबर सिक्योरिटी जो फील्ड है वो ऑन ग्रोइंग फील्ड है, काफी ज्यादा उसके अंदर जॉब प्रोस्पेक्टस हैं, काफी ज्यादा उसके अंदर अपॉर्चुनिटीज हैं। पहले के टाइम में लोग सोचते थे कि लोग हैकिंग करके गलत काम कर रहे हैं, एक उनका पर्सपेक्टिव जो था वो बैड इंपैक्ट वाला था, बट नाउडेज ये चीजें चेंज हो रही है क्योंकि इसके अंदर अपॉर्चुनिटीज हैं, इसके अंदर कैरियर्स हैं, और इसके अंदर एक अपना नेम एंड फेम गेन करने के चांसेस होते हैं। सो ये हमारी इथिकल हैकिंग होती है। हैकिंग इज टोटली डिफरेंट थिंग एंड इथिकल हैकिंग इज टोटली डिफरेंट थिंग। सो हैकिंग का मतलब होता है हम किसी भी चीज को अनऑथराइज एक्सेस करते हैं और उसके बेस पे हम अटैक्स करते हैं, कोई अटेम्प्ट करते हैं किसी के साथ फ्रॉड करने का, किसी की इंफॉर्मेशन रिट्रीव करके उसका गलत यूज करने का, बट इसी वे में हम कन्वर्ट कर देते हैं इथिकल हैकिंग। सो इथिकल हैकिंग इज काइंड ऑफ हैकिंग इन विच वी गिव द इन विच वी टेक परमिशन फॉर समवन, हम ऑथराइज लेते हैं, सबसे ऑथराइजेशन लेते हैं, देन उसके बाद हैक करते हैं। काम दोनों का सेम है बट एक जगह हम बिना परमिशन कर रहे हैं, एक जगह हम परमिशन लेके कर रहे हैं। और इसी फील्ड के अंदर फिर बग बाउंटी आता है जिस बेस में हम कंपनी से परमिशन लेते हैं। पेनिट्रेशन टेस्टिंग आता है, जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया था कि हम ऑल्सो पेनिट्रेशन टेस्टर। सो ये इसमें ये होता है कि हम पर्टिकुलर कंपनी से, पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से रिटर्न में परमिशन लेते हैं और हमें उसकी ऑथराइजेशन मिल जाता है, देन उसके बेस पे हम परमिशन के बेस पे हम कोई भी वर्क कर सकते हैं, एज ए फ्रीलांसर, एज ए कंप्लीट फुल टाइम, एज ए पार्ट टाइम। ये सब डिपेंड करता है आपकी स्किल्स के बेस पे। स्किल्स बहुत मैंडेटरी है बिकॉज आपको साइबर सिक्योरिटी के कोर्स, साइबर सिक्योरिटी के बारे में यूट्यूब पे हर जगह मिल जाएगा आपको। वी ऑल्सो हैव चैनल मिशन आईटी एजुकेशन, आप सर्च कर सकते हो यूट्यूब पे, उस पर भी हम रेगुलर अपडेट्स डालते हैं, नए नए जो वेबिनार होते हैं जो मैं प्रोवाइड करता हूँ वो सब आपको वहां पे मिल जाएगा। बिकॉज ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आपको जितने ज्यादा आपको साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड चीजें रिसोर्सेस मिलते हैं उसको पढ़ो, उसको गो थ्रू करो, देन उसको अपने इंप्लीमेंट करो लाइफ में। सो साइबर हाइजीन का मेनली कॉन्सेप्ट यही था। अब मैं आपको कुछ टिप्स बता देता हूँ जो टैकी पीपल होते हैं वो इजिली समझ जाएंगे, और जिनको नहीं पता उसको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली इस फील्ड में जो नॉन एक्सपर्ट्स होते हैं, सिक्योरिटी के नॉन एक्सपर्ट्स और जो एक्सपर्ट्स, दोनों के लिए सेम चीज होती है। इस केस में क्या होता है, आपको पर्टिकुलर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आप यूज कर सकते हो अपने हाइजीनिसिटी को बढ़ाने के लिए, अपनी सिक्योरिटी एनहांस करने के लिए आप स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यूज कर सकते हो, और ये चीजें सभी सोशल मीडिया और ये चीजें सभी कोई भी प्लेटफॉर्म जो कि ऑनलाइन कनेक्टेड है हर जगह ये अवेलेबल मिलेंगी आपको चीजें, तो आपको बस उसको गो थ्रू करना है और इम्प्लीमेंटेशन करना है। बिकॉज जैसे जैसे साइबर क्राइम्स बढ़ रहे हैं उस हिसाब से सिक्योरिटी एनहांस होना बहुत जरूरी है। और मैं रियल में बताऊं तो ऐसे फील्ड है जहां पे बहुत एडवांस पीपल, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं वो इस चीज का शिकार हो रहे हैं। अभी रिसेंटली एक मुंबई के बिजनेसमैन का 2 करोड़ रुपए का बहुत तगड़ा लॉस हुआ था, जिसको हम सिक्योरिटी ब्रीच बोलते हैं, और काइंड ऑफ बिटकॉइंस का कॉन्सेप्ट था वो। तो बिटकॉइन इंडिया में बैन है, इलीगल है, बट वो कहीं ना कहीं यूज कर रहे थे, तो उस बेस पे उसके बिजनेस में लॉस हुआ, उसके काफी ज्यादा क्रेडेंशियल लीक करके डार्क वेब पे सेल कर दिए गए। अब किसी को नहीं पता डार्क वेब क्या होता है तो मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। जैसे हम नॉर्मल गूगल यूज करते हैं, याहू यूज करते हैं, सर्च इंजन अलग अलग है, अलग अलग सर्च इंजन यूज करते हैं,
तो ये विकिपीडिया यूज कर रहे हो आप, कोई भी वेबसाइट कर रहे हो, दैट्स ऑल आर इन टू अवर सरफेस वेब. ये सरफेस वेब है जिसको हम गूगल के इंडेक्स के थ्रू कहीं से भी सर्च करके फाइंड आउट करके यूज कर सकते हैं. बट जैसे ही आप ऐसी चीज में चले जाते हो जहां पे इंक्रिप्शन हो जाता है, जहां पे टनलिंग हो जाती है, जहां पे इंक्रिप्टेड नेटवर्क्स आ जाते हैं, तो उस केस में आपको एक टनल मिल जाता है जिस बेस पे आपको बाईपास करना पड़ता है, जो कि इनक्रिप्टेड होता है. अब जो नॉर्मल प्लेन टेक्स्ट में आपको गूगल पे मिल जाएगा, बट इनक्रिप्टेड टनलिंग आपको डार्क वेब पे, डीप वेब पे, यहाँ पे मिलती है. इसमें क्या होता है, ये चीजें हमारे गूगल के इंडेक्स में नहीं आती, तो गूगल ऐसी पॉलिसी को सपोर्ट नहीं करता जिस बेस पे हम डार्क वेब को डायरेक्ट एक्सेस भी नहीं कर सकते. इसके लिए हमारे पास एडवांस लेवल के ब्राउजर वीपीएनस का यूज करना पड़ता है, जिसका नाम है टोर, द ओनियन राउटर. ठीक है, तो ये जो टेकी पीपल है उनके लिए बेस्ट चीज है, और ये हमारा एनोनिमिटी हमारे को प्रोवाइड करता है, इनक्रिप्शन अपने को प्रोवाइड करता है. इसके बाद हम पासवर्ड रेगुलरली चेंज करें, बिकॉज जब आपके कोई डिवाइस या कोई भी जो आप यूज कर रहे हो, मोबाइल, वेदर इट इज लैपटॉप, डेस्कटॉप, कुछ भी हो, उसकी एक पॉलिसी होती है. आप जब वो कॉम्प्रोमाइज हो जाता है तो वो किसी और के पास चला जाता है, और उस बेस पे वो कोई भी उसको एक्सेस करके आपकी कोई भी क्रेडेंशियल को चेंज कर सकता है. इवन उसमें आपकी कोई भी पेमेंट गेटवे, तो उसके बेस पे आपका पेमेंट करके आपके बैलेंस भी डिटेक्ट कर सकता है. इसके बाद जो आप जानते हो वेबसाइट जिसके बारे में आपने सुना हो, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि डार्क वेब क्या होता है, डीप वेब, आप गए, आपको कोई एक दो ओनियन लिंक्स मिले. अब जो हमारे जो नॉर्मल लिंक्स होते हैं, वो होते www.pavanchaudhary.com, बट इसके केस में जो .com हमारा डोमेन है, कॉमर्शियल डोमेन, ऐसे डार्क वेब के लिंक्स आपको ऐसे मिलेंगे 123xyabc.onion. तो ये इनक्रिप्टेड है, हमें पता नहीं, तो जैसे हम विजिट करेंगे तो इसके अंदर क्लिक जैकिंग हो सकती है, इसके अंदर मालवेयर्स हो सकते हैं, इसके अंदर ट्रोजन्स हो सकते हैं. जो मैं वर्डिंग यूज कर रहा हूँ, इसके जाल में आप फंस सकते हो, और इवन आपका डेटा कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, और इस बेस पे आपका डेटा सेल भी किया जा सकता है डार्क वेब पे. तो जो मैंने अभी आपको केस स्टडी शेयर की एक बिजनेसमैन की, वो इसी का अटेम्प्ट था. इससे पहले रिसेंटली आपने सुना होगा एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है इंडिया का, उसका भी डेटा ब्रीच हुआ था, उसके ऊपर भी अटैक किया गया था. रीजन बस यही था, कहीं ना कहीं उन्होंने डार्क वेब की वेबसाइट विजिट कर रखी थी, कहीं ना कहीं उनका डेटा इस बेस पे उनके कॉन्टेक्ट में आ जाता है. तो आपके नेटवर्क्स जो इंक्रिप्टेड नेटवर्क्स होते हैं, वो नॉर्मल नेटवर्क से कॉन्टेक्ट में आके उसकी प्राइवेसी रिवील हो सकती है. ओके, गॉट इट. अब इसके बाद एक्सपर्ट्स कौन से यूज करते हैं, कौन से तरीके यूज करते हैं, ये तो मैंने नॉन एक्सपर्ट्स वाले के लिए बताया. अगर आपको कुछ नहीं पता किसी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो उसको शेयर मत कीजिए विदाउट कंफर्म, किसी भी चीज को आप शेयर मत कीजिए. बिकॉज आपको पता है व्हाट्सएप के अंदर भी 5 फीचर है कि आप 5 लोगों के पास शेयर कर सकते, उससे ज्यादा नहीं. उसका रीजन यही है कि चेक किया जा सके कि रियल में ये फेक न्यूज आई कहां से है, तो इसका ध्यान रखिए. अब मैं बताता हूँ सिक्योरिटी एक्सपर्ट क्या ऑनलाइन सेफ्टी प्रैक्टिसेस यूज कर सकते हैं. सो फर्स्ट, यू जस्ट अपडेट योर सॉफ्टवेयर. कोई भी आपको पैचेस मिलते हैं उसको अपडेट कीजिए, बिकॉज डेली कहीं ना कहीं डेली न्यू एक्सप्लॉइट्स आते हैं, कहीं 0-day एक्सप्लॉइट मिलेगा, कई बार आपको नई वल्नरेबिलिटी मिलेगी. तो जो हैकर्स होते हैं उनका काम होता है एक्सप्लॉइट फाइंड करना, अटैक करना और डेटा कॉम्प्रोमाइज करना. और हमारा जो हम साइबर नेटिजन्स का जो प्रयोग करेंगे, तो उसका मेन मतलब हम चीजों को अपडेट रहें, अपने पैचेस अपडेट करें. पैचेस का मतलब यही होता है कि नया कोई सॉफ्टवेयर, नया कोई पैकेज आया है जिसमें आपकी सिक्योरिटी को एनहांस करने की पावर है. इसके बाद यूनिक पासवर्ड यूज कीजिए. फॉर एग्जाम्पल, मेरा नाम है पवन चौधरी, तो मैं पासवर्ड यूज करता हूँ पवन चौधरी 123. दैट्स नॉट द यूनिक पासवर्ड, दैट्स ए नॉर्मल टेक्स्ट पासवर्ड. तो ये तो हमारी जो पासवर्ड पॉलिसी के खिलाफ है, बिकॉज उसमें बोला जाता है कि आप लोअर टेक्स्ट यूज कीजिए, अपर केस यूज कीजिए, आप टूगल केस यूज कीजिए, आप सिग्नेचर्स यूज कीजिए, आप सिंबल्स यूज कीजिए. तो आप जब ये पॉलिसी अप्लाई करते हो, तो देन आप अपनी पासवर्ड पॉलिसी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो. सो द पासवर्ड कैरेक्टर मस्ट बी मोर देन 8 कैरेक्टर. इसके बाद 2-factor ऑथेंटिकेशन, दैट्स 2FA. आप सभी को पता होना चाहिए कि जैसे जैसे हैकिंग ज्यादा तेजी से बढ़ रही है, उस हिसाब से हमारे डेटा कॉम्प्रोमाइज हो रहा है, तो उसी को मैनेज करने के लिए 2-factor ऑथेंटिकेशन का इस्तेमाल किया जाता है. सपोज मेरा पासवर्ड लीक हो गया और किसी ने उसको एक्सेस किया, तो मेरे पास पहले वेरिफिकेशन आएगा कि ये आपका पासवर्ड है, ये किसी और ने एक्सेस किया है, क्या आप ही हो या कोई और है. सो ये गूगल आपसे पूछता है कि आर यू दिस पर्सन, इज इट राइट और नॉट. सो आप उसको यस करते हो, नो, अगर नो कर देते हो तो देन वो आपसे
फिर आपको दूसरा अटेम्प्ट करना पड़ेगा, वो आपको एक्सेस नहीं देगा। बट टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी बाईपास हो रहा है आजकल, दैट्स नॉट ए बिग डील। साइबर सिक्योरिटी डोमेन में आजकल कोई बड़ी कोई चीज हैक करना बड़ी बात नहीं है। इवन नासा भी हैक हो चुका है, गवर्नमेंट की वेबसाइट्स भी हैक हो चुकी है, जो भी हम सोचेंगे सारी चीज हैक हो चुकी है। इवन सबसे बड़ा जो अमेरिका का सबसे बड़ा स्पेस सेंटर है, जो जिसको हम बोलते हैं NSA, नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी, वो भी हैक हो चुकी है। सो ऐसी कोई चीज नहीं है जो बची नहीं, बस एक ही तरीका है उससे बचाने का, दैट्स योर प्रिकॉशंस। आप कैसे यूज करते हो, आप अपनी काउंटर मेजर्स पूरे रखिए, देन उसके बाद हैकर्स आपका एक्सेस नहीं कर पाएगा। अगर आपको कोई आपके अंदर भी लूप होल हुआ, ह्यूमन के अंदर भी वल्नरेबिलिटीज होती है, अगर वो जिसको हम सोशल इंजीनियरिंग बोलते हैं, अभी मैंने एक वेबिनार दिया था एक साउथ की ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ, सो उसमें मैंने बताया कैसे रियल में हमारा डेटा कॉम्प्रोमाइज होता है, इवन मैंने प्रैक्टिकली करके दिखाया, और आप मिशन आईटी एजुकेशन पे इसका वीडियो काफी अच्छा मिलेगा। और मैं बहुत ही प्राउड फील करता हूँ उस वेबिनार के अंदर हमारे साथ IPS मैथिली सरन गुप्त सर थे, जो कि हमारे MP पुलिस के जो पुराने IPS सर थे, अभी DGP सर। तो ऐसे ही मेरे को अपॉर्चुनिटी मिली और वहां पे एक सोशल इंजीनियरिंग के बारे में प्रैक्टिकली बताया कि कैसे आपका डेटा कॉम्प्रोमाइज होता है, कैसे आपकी रियल इंफॉर्मेशन रिवील होती है। ओके, सो ये चीजें आप रखोगे माइंड में तभी पता लगेगा। हैकर्स के लिए कोई बड़ी बिग डील नहीं है आपका डेटा निकालना, बट आप खुद ही काउंटर मेजर करके रखिए। ओके, नो प्रॉब्लम। सो इसके बाद स्ट्रॉन्ग पासवर्ड मैंने आपको बताया, इसके बाद आप पासवर्ड मैनेजर यूज कर सकते हैं। पासवर्ड मैनेजर में क्या होता है, हम भूल जाते हैं पासवर्ड, हम कहीं पर राइट डाउन कर देते हैं, इवन हमारे स्टिकी नोट्स में राइट डाउन कर देते हैं। जब हमारा लैपटॉप हैक हो गया, सिस्टम हैक हो गया, फोन हैक हो गया, सिस्टम को हैक करना, लैपटॉप को हैक करना, मैं आपसे दावा करता हूं कोई बड़ी चीज नहीं है। मात्र 15 से 20 मिनट लगेंगे आपको किसी भी सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज करने में। नॉर्मली 5 मिनट लगते हैं किसी सिस्टम को हैक करने में, क्योंकि 0-day एक्सप्लोइट हर चीज के बने हैं। विंडोज को कुछ ही सेकंड में हैक किया जा सकता है, बट उसको सिक्योर करने के तरीके मैंने आपको बता दिए। अगर आप रिमोट, अपना रिमोट कंट्रोल जो होता है, जिसको हम बोलते हैं RDP, रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल, उसको ऑफ रखोगे तो कोई हैकर आपका एक्सेस नहीं कर पाएगा, बिकॉज TeamViewer, AnyDesk ये सब कनेक्ट होते हैं रिमोट डेस्कटॉप से। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा जो मैंने आपको साइबर हाइजीन के बारे में चीजें बताई है। गॉट इट? लास्ट में मैं Q&A सेशन करूंगा, तो अभी सभी फिर आप इंटरेक्टिव रहना और मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, और आपको कोई भी साइबर सिक्योरिटी डोमेन से या किसी भी कैरियर रिगार्डिंग कोई हेल्प चाहिए तो जरूर मैं डिस्कस करूंगा आपसे। नाउ वी मूव फॉरवर्ड टुवर्ड्स आवर बेनिफिट्स ऑफ साइबर हाइजीन। तो किसी भी चीज के बेनिफिट देखा जाए अच्छी चीजों के, तो हमेशा होते ही है, और इसके अंदर हमारा जो मेन बेनिफिट होता है वो हमारा मेंटेनेंस एंड सिक्योरिटी। आपकी दो चीज सिक्योर हो रही है, इससे बेस्ट कुछ नहीं है। आपका कंप्यूटर सिक्योर, आपके सॉफ्टवेयर सिक्योर हो रहे हैं, आप खुद सिक्योर हो रहे हो, इससे बेस्ट कोई चीज नहीं है। सो मेंटेनेंस इज नेसेसरी फॉर कंप्यूटर्स एंड सॉफ्टवेयर टू रन एट पीक एफिशिएंसी। फाइल बिकेम्स फ्रेगमेंटेड एंड प्रोग्राम्स बिकेम आउटडेटेड, सो इंक्रीजिंग द रिस्क ऑफ वल्नरेबिलिटी। व्हाट इज वल्नरेबिलिटी? वल्नरेबिलिटी होता है किसी भी चीज में वीकनेस, किसी भी चीज में कमी, किसी भी चीज में लूप होल्स, तो इसको बोलते हैं। इंसान की सबसे बड़ी वल्नरेबिलिटी है कि सपोज मैं किसी से बात करता हूं, मैं अपनी ज्यादा चीजें शेयर करता हूं, तो मेरी वल्नरेबिलिटी ये है कि मैं ज्यादा ही चीजें उनसे शेयर कर दी, बताने जो बतानी चाहिए उससे ज्यादा। एक इंसान की वल्नरेबिलिटी हो सकती है वो अपनी चीजों को हर जगह पासवर्ड को सेम यूज करता है, दैट्स द वल्नरेबिलिटी। सोशल इंजीनियरिंग एक ऐसी कला है, एक ऐसी आर्ट है जिस बेस पे हम उसको हैक कर सकते हैं, उसको माइंड इंटरप्रेट करते हैं हम, तो सोशल इंजीनियरिंग ह्यूमन वल्नरेबिलिटी हो गई। So, इस बेस पे हैक किया जा सकता है। वेबसाइट में तो मल्टीपल वल्नरेबिलिटी है, देर आर क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग, देर इज SQL इंजेक्शन, HTML इंजेक्शन, सर्वर साइड रिक्वेस्ट फॉर्जरी, क्रॉस रिक्वेस्ट फॉर्जरी, लॉट्स ऑफ वल्नरेबिलिटी आर देयर, और इसी वल्नरेबिलिटी से आप उसके डेटाबेस में घुस सकते हो, इसी वल्नरेबिलिटी से उसकी वेबसाइट को डिफेस कर सकते हो, हैक कर सकते हो, और इवन डार्क वेब पे उसका डेटा बेच सकते हो, जो कि साइबर क्रिमिनल्स करते हैं, ब्लैक हैट हैकर्स करते हैं। Got it? So, cyber hygiene के 101 rules मैं आपसे discuss करता हूँ। First thing is that use safe surfing rules. If in doubt, don't go there. अगर आपको कोई भी doubt लग रहा है, मत जाइए वहाँ पे। Turn off your router when not in use. Encrypt sensitive file resetting on your computer. Encrypt sensitive data when sending. Install anti-tracking software. ये आपको हमेशा रखना है। Daily क्या कर सकते हो आप? अपने antivirus से अपने system को scan कीजिए,
कम से कम एक हफ्ते में दो बार कीजिए। वीकली क्या कर सकते हो आप, एक एंटी ग्लेयर स्क्रीन यूज कर सकते हो आप, जो बाहर से कोई आपका यूजर नेम पासवर्ड आप कुछ भी पुट कर रहे हो वो देख ना पाए। इसके बाद आप रेगुलर क्लीनअप कर सकते हो अपने सिस्टम में, लाइक सीसी क्लीनर, देयर आर लॉट्स ऑफ क्लीनर इन योर सिस्टम। कुछ भी आप टाइप करते हो स्टोर होता है, और ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी ने आपके सिस्टम पे की लॉगर डाल दिया, की लॉगर एक एडवांस लेवल स्पाईवेयर होता है जो आप पे नजर रखता है कि आप क्या टाइप कर रहे हो, तो आपका कॉपी करके वहां से आपका डेटा रिट्रीव कर सकता है। इसके बाद एंटी स्पाईवेयर यूज कर सकते हो की लॉगर्स को भगाने के। इसके बाद बैकअप ले सकते हो अपने सिस्टम का, बैकअप जरूर रखिए, चाहे क्लाउड बैकअप हो चाहे आप अपना लोकल बैकअप हो, बिकॉज आपको नहीं पता क्या सिस्टम में क्या कमी आ जाए और आपका सिस्टम क्रैश, तो इस बेस पे आपको बैकअप लेना चाहिए। मंथली आप वल्नरेबिलिटी स्कैन कर सकते हो, अगर आपके पास वेबसाइट है, आपके पास डोमेन है, आपके पास सर्वर है, तो इसके भी मल्टीपल मेथोडोलॉजी होती है जिसको हम पेनेट्रेशन टेस्टिंग बोलते हैं। विदाउट विथ योर परमिशन हम आपसे एक्सेस लेते हैं और आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व आउट करते हैं। इसके बाद कॉमन हाइजीन, जो साइबर हाइजीन की प्रॉब्लम है, फर्स्ट इज सिक्योरिटी ब्रीच। कॉमन क्यों है, बिकॉज एक कंपनी कई करोड़ों का बिजनेस चलाती है बट कुछ ही सेकेंड में उसका डेटा सारा खत्म हो जाता है। अगर मैं रिसेंटली बात करूं तो अभी पार्ले जी के बारे में भी आपने सुना होगा, इसके इससे पहले आपने हल्दीराम्स का डेटा ब्रीच सुना होगा, इससे पहले आपका एलफोस का था, इससे पहले आपका अपोलो हॉस्पिटल्स का था जिसमें रैनसमवेयर आ गया था। सो ऑल आर बिग कंपनीज, और इसमें वो वाली बात है, पहले तो साइबर सिक्योरिटी डोमेन में इन्वेस्ट नहीं करते, देन उसके बाद जब उनको लगता है कि अब तो कंट्रोल से बाहर है चीजें, देन उसके बाद वो इंसिडेंट रेस्पॉन्स टीम को बताते हैं कि ये प्रॉब्लम हुई और ऐसे ऐसे हमारा डेटा लॉस हो चुका है, तो देन क्या किया जा सकता है। तो ये प्रॉब्लम है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए, सिक्योरिटी ब्रीच कहीं पे भी हो सकती है। सिक्योरिटी ब्रीच आप एंटरप्राइज बिजनेस हो आपका, आपका चाहे एडवांस लेवल बिजनेस हो, आपका सिक्योरिटी डिपार्टमेंट हो, कुछ भी हो। अभी इंडिया को इस चीज में टाइम इसलिए लग रहा है बिकॉज नॉट एवरी पीपल आर एजुकेटेड, सभी साइबर हाइजीन नहीं है, सभी साइबर नेटिजन नहीं जानते, तो रीजन यही है। तो जो हमारा पर्पस है, जो मेरा मेन पर्पस, वो यही है कि स्टूडेंट्स को, यूनिवर्सिटीज को, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस को मिशन आईटी एजुकेशन के बेस पर हम एक आईटी एजुकेशन प्रोवाइड करें, जो हमारा मिशन है, ठीक है। इसके अंदर हमारे फिशिंग, हैकर्स, मालवेयर, स्पैम, वायरसेस, वैरायटी ऑफ थ्रेट्स आर देयर, और जो कि हमारे एक किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को डंप करने के लिए इनफ है। इसके बाद आउटडेटेड सॉफ्टवेयर यूज करते हैं लोग, क्रैक सॉफ्टवेयर यूज करते हैं लोग, सो सबसे बड़ा रीजन है। लास्ट में मैं आपसे केस स्टडी शेयर करूंगा कि कैसे कैसे लोग इस जाल में फंसते हैं। मोड्स यूज करते हैं, मोड्स मतलब मॉडिफाई एप्लीकेशन, कोई बड़ी चीज नहीं है मॉडिफाई एप्लीकेशन करना विद द हेल्प ऑफ रिवर्स इंजीनियरिंग, एनीवन कैन मेक मोड्स एप्लीकेशन, बट द रीजन इज दैट इन दैट मोड एप्लीकेशन देयर इज मालवेयर और काइंड ऑफ एडवांस लेवल वायरस। अगर आपको वो मिल गया तो आपका डेटा, आपका क्रेडेंशियल, आपके यूज, जो आप यूज कर रहे हो चीजें, आपकी ट्रांजेक्शन, कुछ भी हैक कर सकता है, इवन आपके पूरे डिवाइस को हैक कर सकता है और आप पे नजर भी रख सकता है। सो एक सोचने की बात है ये। आप बचने का तरीका मैंने आपको बता दिया, सिक्योर रहने का तरीका बता दिया। जितने आउटडेटेड सॉफ्टवेयर है सारे वल्नरेबल हैं, क्योंकि जितने हैकर्स होते हैं ये सब प्रैक्टिस करते हैं वल्नरेबल चीजों पे, और उनको जैसे वल्नरेबिलिटी मिली कंपनी को पता लग जाता है, कंपनी पैच निकाल देती है, तो पैच को अपडेट कीजिए, यू आर सेफ। इसके बाद कुछ पॉलिसीज यूज कर सकते हो, पासवर्ड चेंज मैंने आपको बताया, सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हो, हार्डवेयर अपडेट कर सकते हो। कई केस में क्या होता है, हार्डवेयर में आप सोचोगे कि हार्डवेयर में कौन सा अपडेट आ गया, यस, हार्डवेयर में फर्मवेयर नाम का एक अपडेट होता है जो किसी भी बेस पे चलता है। फॉर एग्जाम्पल मैं विंडोज यूज कर रहा हूं तो उसका जो कर्नल है वो विंडोज का है, अगर मैं काले लिनक्स यूज कर रहा हूं, मैं पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहा हूं, तो उसका कर्नल यूनिक्स का है, तो उस यूनिक्स के अंदर जो फर्मवेयर है उसको अपडेट करना पड़ेगा, तो चेक कर सकते हैं हम और इजिली हम उसको अपडेट कर सकते हैं। डिवाइसेस है आपके, आपको पता होगा आज का आईओटी का जमाना, एआई का जमाना है, तो कहीं ना कहीं वो चीजें इंप्लीमेंट बहुत हाई लेवल पे हो रही है। पहले कैमरास थे वो नॉर्मली यूएसबी केबल से कनेक्ट होते थे, अब कैमरास आईपी एड्रेस से कनेक्ट होते हैं, तो आईपी एड्रेस को हैक करना ईजी है, और पहले हमें फिजिकली एक्सेस लेके हैक करना पड़ता था, अब ये सारी चीजें वर्चुअली हो जाती है। तो जहां पे टेक्नोलॉजी एनहांस होती है वहीं पे हैकर्स अपडेट होते हैं, तो इस चीज से बचने के लिए आप अपने कॉमन जो मैंने पॉलिसी बताई उसको याद रखिए। सबसे बड़ा लूप होल होता है ह्यूमन में, जैसे सोशल इंजीनियरिंग मैंने आपसे डिस्कस किया, तो अपने ईमेल को सिक्योरली यूज कीजिए, आइडेंटिफाई कीजिए फिशिंग को,
फिशिंग कैसे आइडेंटिफाई करते हैं इसके बारे में भी मैंने वेबिनार में वहां पे अपलोड कर रखा है, आप देख सकते हैं, इट्स वेरी इजी थिंग, कैसे भी आप इजीली पता कर सकते हैं ये फिशिंग अटेम्प्ट है कि नहीं। पासवर्ड अपडेट कीजिए से आपका जो वायरलेस वाईफाई, आजकल वाईफाई हैक बहुत जल्दी हो जाते हैं, WPA2 सिक्योरिटी यूज कीजिए, मात्र 10 मिनट में कोई भी वाईफाई हैक हो सकता है अगर आपको स्किल्स पता है तो। इसके बाद सोशल इंजीनियरिंग को समझिए क्या चीज है, सोशल मीडिया को समझिए, आजकल लोग सोशल मीडिया पे इतने ज्यादा एक्टिव रहते हैं उनको मतलब नहीं पता कि सोशल मीडिया क्यों यूज कर रहे हो आप, इससे क्या बेनिफिट हो सकता है। अगर आपको रियल में सोशल मीडिया के बारे में जानना है तो द सोशल डिलेमा एक वेब सीरीज है नेटफ्लिक्स की, उसको जरूर देखिए, आप जान जाओगे रियल में सोशल मीडिया क्या करता है। वो आपके इंटेलिजेंस को कंट्रोल करता है, आपके बिहेवियर को कंट्रोल करता है, आपके एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है और आपको आदी बना देता है। तो इन चीज से बच के रहिए, एक घंटा सोशल मीडिया आप यूज कर रहे हो इंस्टाग्राम फेसबुक तो इनफ है, बट आप ज्यादा कर रहे हो 3-4 घंटे तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। किसी भी चीज को यूज करो तो उससे आप देखो आपको उसको बेनिफिट क्या हो रहा है। मैं इंस्टाग्राम यूज कर रहा हूँ, अब मेरी अच्छी फैन फॉलोइंग है, मैं अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ तो मेरे लिए बेनिफिट है, मैं वहां पे किसी की वीडियो लाइक कर रहा हूँ, फालतू अनवांटेड चीजें कर रहा हूँ तो वो हमारे लिए गलत चीजें हैं, तो उसका हम आदि बन रहे हैं। ठीक है, इनसाइडर थ्रेड्स के बारे में अलर्ट रहिए, सप्लाई चेन का इस्तेमाल कीजिए। सप्लाई चेन में ये होता है कि आप अपनी चीजों कैसे सिक्योर कर सकते हो, चेकलिस्ट बना सकते हो आप, राइट। What is cyber safety? I already discussed about it. Cyber safety is the safety in which we secure our devices, in which we provide security to our internet, and in which we provide or enhance our security in social media also. So that's our cyber safety. Okay, और हम खुद को सिक्योर कर पाए, that's the cyber safety. Internet के खुद के rules हैं, that's the cyber safety netizens. Be nice with people online. Take care what you share. Keep personal information private. Check your settings of privacy. Also, how to report to cyber crimes. ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है? No problem. कोई बड़ी चीज नहीं है cyber crimes को report करना, but main चीज आपको आता है कि नहीं, that's the main thing. इसके बाद अपने password save करके रखिए, जिससे भी आप meeting कर रहे हो, जानिए कि वो real नाम से join हो, because अभी recently, क्योंकि मैं भी cyber security trainer हूँ, मैं भी ऑर्गेनाइजेशंस को ट्रेन करता हूँ, मैं भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करता हूँ, इवन मेरे खुद के भी स्टूडेंट है। तो मेन चीज ये है कि आप किसी मीटिंग को ज्वाइन कर रहे हो तो उसमें क्या ऑथेंटिसिटी है। फॉर एग्जांपल, वी आर जस्ट ज्वाइन विद मीटिंग मीट गूगल मीट, सो आपने ऑथेंटिसिटी प्रोवाइड कर रखी कि सिलेक्टेड स्टूडेंट्स को हमने एक्सेस दे रखा है, बट कोई बाहर से इंट्रूडर आ जाए तो क्या किया जा सकता है। बाय द वे, आप एक्सेप्ट कर लोगे तो उस केस में गूगल आपको बोलता है कि आप ऑथराइज यूज कीजिए, आप ईमेल्स के बेस पे उनको इनवाइट कीजिए तो आपको प्रॉब्लम इश्यू नहीं होगा, बिकॉज हम आपको एक ऑथेंटिसिटी प्रोवाइड करते हैं जिस बेस पे कोई आपके सिस्टम के अंदर कोई मिस हैपनिंग या कोई भी मिसबिहेवियर ना कर पाए। तो उसके बारे में हमें पता होना चाहिए, सिक्योर प्लेटफॉर्म्स का मेन मेथड यही होता है। आई होप आप समझ गए होंगे। इसके बाद आपको कोई अननोन पीपल दिखता है जो आपकी फ्रेंड लिस्ट में नहीं है, ज्यादातर क्या होता है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन सभी को फॉलो कर लेते हैं, बाद में पता लगता है कि इसके तो बहुत क्रिमिनल रिकॉर्ड्स होते हैं, इसके तो बहुत ब्लैक हैट कनेक्शंस हैं। तो उसी चीज को बचने के लिए आप पहले उसको वेरीफाई कीजिए, बिकॉज हमारे इंडिया के अंदर कोई भी साइबर प्रोटेक्शन लॉ नहीं है, जो जिसको हम बोलते हैं, जो हमारा जनरल प्रोटेक्शन लॉ अभी वो आया नहीं है, तो उस बेस पे अगर आपके पास कोई मिस हैपनिंग हो गई तो आपकी रिपोर्ट दर्ज कर दी जाएगी, बट उस पर कितना एक्शन होता है उसके बारे में हम नहीं बता सकते। तो उसी चीज से बचने के लिए आप खुद ही अपने प्रोटेक्शन रखिए, क्योंकि जब आप खुद सेल्फ डिफेंस रहोगे तो अगले वाला उसको डर रहेगा कि मैं इसके साथ ये चीजें कर दूं कहीं मैं खुद खतरे में ना जाऊं या मैं खुद प्रॉब्लम में ना जाऊं, तो इस चीज से बच के रहिए। इसके बाद साइबर क्राइम्स के बारे में जानिए, साइबर थ्रेट्स के बारे में जानिए, रीसेंट साइबर अटैक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, कैसे हैकर्स आपको परेशान करते हैं ये बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, ज्यादातर लोगों का एक सपना होता है कि हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम के लाइक्स बढ़ जाएं, वो ज्यादा हो जाए, हमारे फैन फॉलोइंग गेन हो जाए, और वो मेथड यूज करते हैं फेक फॉलोइंग गेन करने के, लाइक SMM पैनल्स का, बट उनको ये नहीं पता कि जो आप पासवर्ड यूज कर रहे हो वो कहीं ना कहीं दूसरे व्यक्ति के पास भी तो जा रहा है, कहीं ना कहीं आप लॉगिन कर लेते हो तो वो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। जब वो एक बार में देखते हैं, बैठते हैं पूरी टीम साइबर क्रिमिनल्स की, तो यही चेक करती है रियल पासवर्ड किसका है और जेन्युइन पासवर्ड किसने डाला है, और आपका कॉम्प्रोमाइज, फिर आप कहते हो मेरा फेसबुक इंस्टाग्राम हैक हो गया, तो यही है। और ये चीजें हैं, अभी रिसेंटली मैंने फेसबुक सपोर्ट से मेरे अच्छे कनेक्शंस हैं, तो मैंने अभी रिसेंटली 82,000 फॉलोवर का अकाउंट रिकवर किया था। बड़ा पेज है, एक यूथ पीपल है हमारे हरियाणा के,
सो उनका पेज रिकवर किया था। इससे पहले हरियाणा की एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, उसका पेज रिकवर किया था। तो मेन थिंग ये है कि आप क्यों हैक हुआ, उसका रीजन ये था बिकॉज उसके पास स्पैम में कुछ मेल आई हुई थी बिटकॉइन से रिलेटेड, यूट्यूब वेरीफाई से रिलेटेड, इंस्टाग्राम वेरीफाई से रिलेटेड। उसने जस्ट क्लिक किया और उसको पता नहीं था, उसने ईमेल आईडी पासवर्ड दिया, उसने ध्यान नहीं दिया ये फिशिंग लिंक था और कॉम्प्रोमाइज्ड, ऐसे उसका कॉम्प्रोमाइज हो गया। बट गुड थिंग इज दैट जब कुछ बड़े पेजेस होते हैं तो उनकी खास बात ये होती है उनके लिंक्स भी अच्छे होते हैं। सो यूथ मेंबर है हरियाणा के, यूथ मिनिस्टर काइंड ऑफ बोल सकते हैं हम उनको, 1,22,000 पेज पे उनके फॉलोवर हैं फेसबुक पे। सो रीजन यही था, तो उनकी अच्छी अप्रोच थी साइबर सेल में, तो उनको रिकवर हो गया। बट हमारे जैसे लोगों के साथ क्या होता है, हम तो एक कॉमन पीपल है, हमारे तो हैक हो गए, कोई यूज कर रहा है, मिसबिहेवियर कर रहा है, वहां पे अनवांटेड चीजें अपलोड कर रहा है, ऑब्सीन कंटेंट अपलोड कर रहा है, हमारे साथ वो रिकवर नहीं होगा, हमारा पेज गया। तो बचने का तरीका बस यही है, रिपोर्ट कैसे करते हैं, गो टू द www.cybercrime.gov.in एंड देयर इज ऑप्शन हाउ टू रिपोर्ट, देयर आर टू ऑप्शन, फर्स्ट वन इज एनोनिमस, सेकंड वन इज नोन। और इसके बाद आप विमेन्स साइबर कंप्लेन भी कर सकते हो, आप कोई भी साइबर बुलिंग हुई, कोई आपके पास साइबर हैरास कर रहा है, कोई आपको परेशान कर रहा है, तो सब कंप्लेन कर सकते हो, एवरीथिंग अवेलेबल, बट हमें पता होना जरूरी है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कौन रियल है कौन फेक है, साइबर लॉस के बारे में पता होना चाहिए। आजकल इंस्टाग्राम पे बहुत इंफोग्राफिक्स पेज बन गए हैं जो कि साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड चीजें डालते हैं, बट रियल में उनका बैकग्राउंड एक स्टूडेंट है, और वो स्टूडेंट जो कार्डिंग करते हैं, जो स्टूडेंट ब्लैक हैट स्टफ यूज करते हैं। सो इन चीजों से बचिए, रियल जेन्युइन का फर्क जानिए, आपके सोशल मीडिया के पीछे कौन काम कर रहा है, कौन व्यक्ति कर रहा है आपको पता नहीं होता, बट आप जब उसकी इंफॉर्मेशन गैदर करते हो, इन्वेस्टिगेट करते हो, तो आपको पता लग सकता है, तो बच के रहिए। अब मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक फनी फैक्ट शेयर करने वाला हूं आपको, जो आपसे बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। सो योर टूथब्रश इज लाइक योर पासवर्ड, सो क्रिएट ए कॉमन साइबर हाइजीन पॉलिसी, बिकॉज आप टूथब्रश किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, और टूथब्रश को आप ओकेशनली चेंज करते हैं और एक अच्छा टूथब्रश यूज करते हैं। सो मेन थिंग इज दैट योर पासवर्ड इज लाइक योर टूथब्रश, सो इसको आप कैसे सिक्योर कर सकते हो, ये आपके ऊपर बात आती है। तो इतना मैंने सब बताया ऑल अबाउट द साइबर हाइजीन, नाउ वी कम टू द पॉइंट दैट इज द साइबर सिक्योरिटी। ओके, सो मैं काउंटर मेजर्स क्वेश्चन बाद में करूंगा। ओके, सो व्हाट इज साइबर सिक्योरिटी, तो देखो साइबर सिक्योरिटी बहुत बड़ा डोमेन है, और आप सोच रहे हो कि साइबर सिक्योरिटी में बहुत बड़ा एक्सपर्ट बन सकता हूं या मैं आ सकता हूं, तो आप बन सकते हैं जरूर, बट मेन थिंग इज दैट यू हैव इंटरेस्ट एंड डेडिकेशन, तो ही आप बन सकते हो। अगर आप साइबर सिक्योरिटी में 4-5 कोर्स देखते हो, कोई लीक कोर्स मिलता है, आप सीखते हो, करते हो, देन उसके बाद आपको लगता है यार कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ रहा, कुछ हो नहीं रहा, तो देन इसके बाद आप नहीं कर पाओगे, बिकॉज डेडिकेशन एंड पैशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन साइबर सिक्योरिटी। तो यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी पड़ेगी, दैट द CIA, कॉन्फिडेंशियलिटी इंटीग्रिटी एंड अवेलेबिलिटी। कॉन्फिडेंशियलिटी का मतलब होता है आपका जो डेटा है कॉन्फिडेंशियल है, लॉस नहीं हुआ। इंटीग्रिटी का मतलब होता है जो आपका डेटा है वो मॉडिफाइड नहीं हुआ है, और अवेलेबिलिटी का मतलब जो आपने डेटा चाहिए था वो आपको मिल गया है। अगर ये तीनों चीज लॉस हो जाती है, इसको बोलते हैं CIA ट्रेड, CIA ट्रायंगल। सो लॉस ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी इंटीग्रिटी एंड अवेलेबिलिटी इज नोन एज डेटा ब्रीच। तो अगर आपको ये चीज मिलती है तो आपका डेटा ब्रीच हो सकता है। ठीक है, इसके बाद आपका साइबर सिक्योरिटी के अंदर नेटवर्क सिक्योरिटी, एप्लीकेशन सिक्योरिटी, एंड पॉइंट सिक्योरिटी, इसके बाद डेटा सिक्योरिटी, आइडेंटिटी मैनेजमेंट, डेटाबेस इंफ्रास्ट्रक्चर सिक्योरिटी, क्लाउड सिक्योरिटी, मोबाइल सिक्योरिटी, एंड डिजास्टर रिकवरी, दैट इज नोन एज इंसिडेंट रेस्पॉन्स मैनेजमेंट। तो ये चीजें होती है। अब मैं डीपली बताऊंगा तो मैं पूरा वेबिनार पूरा वर्कशॉप प्रोवाइड कर सकता हूँ, बट मेन थिंग इज दैट टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट, एवरी बिकॉज टाइम के हिसाब से चलेंगे तो हमें इम्पैक्ट भी अच्छा मिलेगा। तो नेटवर्क सिक्योरिटी रिलेटेड विद नेटवर्क्स, कोई बाहर से यूजर आ रहा है, कोई अटैकर आ रहा है, कोई इंट्रूडर आ रहा है, तो उसको हम नेटवर्क से बचाते हैं, उसको नेटवर्क को बचाते हैं, सिक्योर करते हैं, हैक होने से बचाते हैं, फायरवॉल यूज करते हैं, UTMS यूज करते हैं, IDS यूज करते हैं, IPS यूज करते हैं, सो ऑल द थिंग आर देयर। ये जो मैंने बताया ये एडवांस मेथोलॉजी है। IDS स्टैंड फॉर इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम, IPS स्टैंड फॉर इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम, UTMS स्टैंड फॉर अनथेटिफाइड टेस्ट मैनेजमेंट,
एंड इसके बाद आपके आते फायरवॉल्स। फायरवॉल हैकर कोई एक्सेस करेगा आपके सिस्टम को तो सबसे पहले उसको फायरवॉल को बाईपास करना पड़ेगा। बट मैं आपसे पहले ही बता चुका हूँ हैकर्स के लिए कोई बड़ी चीज नहीं है फायरवॉल को एक्सेस करना ये करना, बट आप अपनी सिक्योरिटी एनहांस करके रखिए। एप्लीकेशन सिक्योरिटी सेम थिंग, एप्लीकेशन को सिक्योर करना, हैकर से बचाना। अभी रिसेंटली इंडियन की एक बहुत बड़ी और एप्लीकेशन है जिसका नाम है आरोग्य सेतु ऐप, और आप उसको बहुत दिल से डाउनलोड करते हो, और आप अगर आप सिक्योरिटी फील्ड में हो आप जानते हो तो आपको पता लगा होगा कि किसी हैकर ने उसको एक्सेस किया और इवन ये भी बता दिया कि आपके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में, आपके आईटी डिपार्टमेंट में, आपके पीएम ऑफिस में कितने लोग कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड है, बिकॉज उसको पता है। देन इंडियन गवर्नमेंट ने सोचा कई मिलियंस लोग डाउनलोड कर चुके हैं, डेटा ब्रीच हो सकता है तो हम क्या प्रिकॉशंस लगाएं, तो इंडियन गवर्नमेंट ने 1,00,000 रुपए एप्लीकेशन पेनिट्रेशन टेस्टिंग के ऊपर दिया। अगर आप उसमें बग निकालते हो आपको 1,00,000 रुपए मिलेगा, राइट? सो इसके बाद हम बात करते हैं फेसेस ऑफ एथिकल हैकिंग। तो यहां तक जो मैंने बताया वो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैं अभी सबसे डिस्कस करूंगा, आपके क्वेश्चन आ रहे हैं कि कैसे इंटर्नशिप ले सकते हैं, कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कैसे एथिकल हैकिंग सीख सकते हैं, सो डोंट वरी अबाउट इट, मैं सारी चीजें आपसे डिस्कस करूंगा। सो नो प्रॉब्लम, ये 1 घंटा मेरे पास ही आपका, सो डोंट वरी अबाउट इट। सो इथिकल हैकिंग के अंदर फेसेस होते हैं, जैसे मैं स्कूल में जाता हूँ सबसे पहले नर्सरी करता हूँ, देन केजी करता हूँ, देन फर्स्ट क्लास, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, टेंथ, ट्वेल्थ हो गया, उसके बाद ग्रेजुएशन, उसके बाद हम मास्टरी करते हैं। ऐसी हमारे फेसेस है, सबसे पहले हम बेसिक होते हैं, सबसे पहले हम जानते हैं नेटवर्किंग क्या होता है, फिर हम जानते हैं नेटवर्किंग के अंदर प्रोटोकॉल्स कौन से होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, क्या विंडोज से हम हैक कर सकते हैं, क्या लिनक्स ही इंपॉर्टेंट है, क्या लिनक्स के अलावा कौन कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम होती है, ये सब जानते हैं। उसके बाद हम आते हैं फेसेस में, रिकॉग्निशंस इज नोन एज फुटप्रिंटिंग। अब मेरे को पता है कि जो आपकी यूनिवर्सिटी है इसके अंदर मेरे को कोई इंट्रूडर है, मेरे को आपकी इंफॉर्मेशन निकालनी है, तो मेरे लिए कोई बड़ी चीज नहीं आपकी इंफॉर्मेशन निकालना आपकी यूनिवर्सिटी की, बिकॉज देर आर मेनी ओपन सोर्स टूल्स दैट आर मेड फॉर फाइंडिंग इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे 2 मेथोडोलॉजी होती है, आप मैनुअल टेस्टिंग कर सकते हो, सेकंड वन इज ऑटोमेटेड। ऑटोमेटेड के बेस पे आपका काम इजी हो जाएगा, बट ऑटोमेटेड कई बार फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट निकालते हैं, तो उस बेस पे आपको मैनुअल भी करना पड़ता है। इसके बाद स्कैनिंग करोगे, जैसे गलगोटिया यूनिवर्सिटी को मेरे को स्कैन करना है, तो उसके बाद मेरे को वहां पे कुछ फाइंड मिलेंगे, मेरे को कुछ पोर्ट्स मिलेंगे, लाइक गलगोटिया यूनिवर्सिटी आपकी पोर्ट 80 पे रन होती है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल यूज होता है, बिकॉज स्टूडेंट के पास कोई भी फाइल आती है तो उनके सर्वर से आती है, इसके बाद उनका खुद का डेटाबेस है जहां से स्टूडेंट लॉगिन करते हैं, तो वहां पे एसक्यूएल पोर्ट भी ओपन है, तो स्कैनिंग में हमें वो पता लग जाएगा। इसके बाद उसको एक्सेस कैसे कर सकते हैं, तो जो आपका एफटीपी पोर्ट है उसके अंदर क्या कोई एक्सप्लोइट अवेलेबल है, या जो आपका एसक्यूएल पोर्ट है उसके अंदर कोई ऐसा पोर्ट के अंदर कोई ऐसी फंक्शनलिटी है जहां से मैं एंटर कर सकता हूँ। सो पोर्ट आर काइंड ऑफ ओपन विंडोज, तो उस विंडोज से वायरस भी आ सकता है, उस विंडोज से थीफ्स भी आ सकते हैं, चोर भी आ सकते हैं, और उस विंडो से हवा भी आ सकती है, तो डिपेंड करता है आपको क्या एक्सेस करना है, तो ये मेन चीज होती है। इसके बाद हम मेंटेन करते हैं एक्सेस उसके, आपके सिस्टम आपके सर्वर्स को हैक करते हैं, देन इसके बाद उसको कैसे पता ना लगे आपको उसको मेंटेन करना, उसके बाद क्लियर ट्रैक करते हैं कि कैसे सारी चीजों को रिमूव किया जाए, और फिर रिपोर्टिंग करते हैं। जहां पर रिपोर्टिंग आगे समझ लिए मैं लीगल बात कर रहा हूँ, जहां पर रिपोर्टिंग नहीं आया समझ लिए मैं इलीगल बात कर रहा हूँ, ठीक है? तो हैकिंग सब लोग इंटरेस्ट से सीखते हैं, साइबर डोमेन को सिक्योर करने के लिए, इंडिया को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, बट बाद में पता चलता है कि वो तो कार्डिंग के केस में 5 साल के लिए अंदर चले गए जेल में और 7,00,000 जुर्माना। तो ऐसा ना कीजिए, बिकॉज आपको ये अपॉर्चुनिटी मिली है सीखने की। अगर आपको किसी भी चीज की हेल्प चाहिए तो मैं आपको लास्ट में मेरे कॉन्टेक्ट, मेरे रिलेटेड जो भी कनेक्टिव प्लेटफॉर्म है सब बताऊंगा, आप ज्वाइन हो सकते हैं, नो वरी अबाउट इट। इन्फॉर्मेशन गैदरिंग मैंने आपसे डिस्कस किया, इन्फॉर्मेशन गैदरिंग इज द एक्ट ऑफ गैदरिंग फाइंडिंग डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्रूशियल इन्फॉर्मेशन अगेंस्ट द टारगेट नेटवर्क, और इट्स द फर्स्ट स्टेप ऑफ एथिकल हैकिंग, एंड यू कैन डू विद एनएस लुकअप, हु इज डिमिट्री, रेकॉन, एनजी, लॉट्स ऑफ इन्फॉर्मेशन यू कैन गैदर फ्रॉम दैट। देर आर 3 कैटेगरीज ऑफ इन्फॉर्मेशन गैदरिंग, फर्स्ट वन इज फुटप्रिंटिंग, अनदर वन इज स्कैनिंग, एंड अनदर वन इज इनोमरेशन। अब मैंने स्कैनिंग किया, मेरे को ये भी तो पता लगाना है कि आपका सिस्टम प्रिंट सर्वर से कनेक्टेड है, या आपका सिस्टम फाइल ट्रांसफर सर्वर से कनेक्टेड है एफटीपी सर्वर के साथ या वेब सर्वर के साथ, तो मैं इनोमरेट करूंगा, यूजर नेम पता करूंगा, ब्रूट फोर्स करूंगा, और देन स्कैनिंग वही मैंने बताया, पोर्ट स्कैन कैसे करते हैं, क्या पोर्ट के बेस पे कोई वल्नरेबिलिटी आपको मिल जाए वहां पे, तो देर आर लॉट्स ऑफ थिंग। सो ये टूल है निक्टो, फॉर एग्जाम्पल 192.168.1.65 is the IP address of Galgotia University,
and I just scan out, I just find out some open ports, SSH, SMTP, HTTP, hotline, DHCP. So, जो SSH हमारा secure shell है जिस बेस पे हम encrypted password इसके अंदर होते हैं. इसके बाद हमारा SMTP simple mail transfer protocol जिस बेस पे आपकी emails transfer होती हैं. तो ये आपके ओपन पोर्ट्स है. अब इनकी मैं सर्विसेज चेक करूंगा, इसके अंदर क्या कौन सा एक्सप्लोइट है, कौन सा वर्जन यूज कर रहे हो. सो ये आपका फिर फर्दर प्रोसीजर होता है आपका जो स्टेप्स है. देन इसके बाद वेबसाइट की वल्नरेबिलिटी होती है. वेबसाइट की वल्नरेबिलिटी, अगर वेबसाइट में वल्नरेबिलिटी नहीं होगी तो हैकर्स के काम रुक जाएंगे और वो फिर हैक क्या करेंगे, वो सिक्योर किस चीज को करेंगे. तो वल्नरेबिलिटी इस बेस पे होती है. सपोज एक कॉमन एग्जांपल लेता हूं मैं. सपोज आपको HTML आता है, मैं ना तो पाइथन की बात कर रहा हूँ, ना मैं यहाँ पे रूबी लैंग्वेज की बात कर रहा हूँ, और ना यहाँ पे मैं कुछ ऐसी बात कर रहा हूँ जो एडवांस लेवल की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, PHP वगैरह. मैं नॉर्मल बात कर रहा हूँ. आपको HTML लैंग्वेज आती है, आपको पता है कि वहां पे HTML सिंटैक्स के अंदर नॉर्मली हम कोई चीज पुट करते हैं तो कई केस में वो ओपन टैग जो होते हैं वो कई बार क्लोज करने पड़ते हैं, और कई केस में वो प्रीडिफाइंड होते हैं, ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाते हैं. बट आपने वो चीज कोडिंग की और आपको वहां पे कोई बग नहीं मिला, आपको वहां पे कोई एरर नहीं मिला, तो आप उस वेबसाइट को रन कर दोगे डायरेक्टली. ओके, बिकॉज आपको इंपैक्ट मिल गया, आपको रिजल्ट मिल गया. बट हैकर जब उसको फाइंड करेगा तो उसको दिखेगा यहाँ पे डबल कोट्स नहीं है, यहाँ पे टैग क्लोज नहीं है, तो वो क्या करेगा, वो उसको इंप्लीमेंट करेगा और उसको वहां पे HTML इंजेक्शन मिल जाएगा. व्हाट इज HTML इंजेक्शन? मैं किसी वेबसाइट को विजिट करता हूँ, मैं वहां पे लिखता हूँ पवन चौधरी, और आपको वहां पे मिलता है पवन चौधरी रिफ्लेक्ट. ओके, तो उसी बेस पे मैं उस पवन चौधरी के अंदर एक ऐसा एग्जीक्यूशन कोड लगाऊंगा, एक ऐसा एक्सप्लोइट डालूंगा कि वो पवन चौधरी आपको पॉपअप होके मिलेगा, जिसमें आपकी कुकीज सेशन आईडी निकल के आ जाएंगी. दैट इज द क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग. आपको पता होगा किसके बारे में, मैं ज्यादा डीपली नहीं बताऊंगा इसके बारे में, बिकॉज ये सारा प्रैक्टिकली मैं आपको शो कर सकता हूँ इन चीजों को. इसके बाद वल्नरेबिलिटी आपकी टू टाइप्स की होती है, मैनुअल मेथोडोलॉजी, सेकंड वन इज ऑटोमेशन. ओके, और मैनुअल के बेस पे आपको पता होना चाहिए कोडिंग्स के बारे में. पूछा जाता है कि हैकिंग के अंदर कितनी परसेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आनी चाहिए. सो यू जस्ट नीड, जैसे मेरे एक स्टूडेंट है, मैंने उसको ट्रेनिंग दी थी साइबर सिक्योरिटी एथिकल हैकिंग. सो उसको कम से कम 15 लैंग्वेज आती थी, बट एथिकल हैकिंग के अंदर उसको ज्यादा कुछ नहीं पता था. उसको पता है कैसे सैनिटाइज होते हैं कोड्स, उसको पता है कैसे कोडिंग होती है, उसको काफी लैंग्वेज आती थी. और उस बेस पे वहां पे सबसे बड़ा उसका पॉइंट ये था, उसको सिक्योर नहीं आता करना. तो ऐसा नहीं है, 20% अगर आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है तो आप इजिली मूव ऑन कर सकते हो. बग हंटिंग के केस में अगर आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आती तो एथिकल हैकिंग कर सकते हो. अगर आपको अपना प्रोग्राम बनाना है, अपना कोड बनाना है, आपको खुद एक्सप्लोइट रेडी करना है, जिसको हम एक्सप्लोइट राइटिंग बोलते हैं, तो उस केस पे आप कोडिंग सीखिए. पाइथन इज द बेस्ट, PHP आप कर सकते हो, C++ कर सकते हो, रूबी लैंग्वेज है, तो मल्टीपल लैंग्वेजेस देयर फॉर कोडिंग. बैश स्क्रिप्टिंग है, शेल स्क्रिप्टिंग है, ये सब कुछ टूल है. बबशूट इज द बेस्ट टूल टू फाइंड आउट द मैनुअल टेस्टिंग एंड ऑल्सो डू बग हंटिंग और डू बग रिपोर्टिंग. नेट स्पार्कर इज द एडवांस लेवल वेब स्कैनर, एंड वेपिटी ऑल्सो एडवांस लेवल वेब स्कैनर. और इसके बाद आपका एक्यूनिटिक्स, आपको पता होगा जो प्रोवाइड करता है आपको टूल्स वगैरह ये चीजें. इसके बाद एक्सप्लोइटेशन ऑफ वल्नरेबिलिटी, जो आप एक्सप्लोइट करते हो. फॉर एग्जांपल मैंने आपको दिखाया 192.168. ये आईपी एड्रेस था, अब इसको एक्सप्लोइट करूंगा मैं. तो देखो यहाँ पे यूजर आया, आपका पासवर्ड मांगा उसने, और यहाँ पे बैकडोर उसने आपके सिस्टम में डाल दिया. उसके बाद आपका यूजर आईडी आ गया, ग्रुप आईडी आ गया, और आपका सेशन ओपन्ड और आईपी एड्रेस आपका आ गया. अब इस बेस पे आप उसके सर्वर में एंट्री कर चुके. सो बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड है, सिक्योरिटी एनहांस करना बहुत जरूरी है. अगर आपको नहीं पता, ज्यादातर कॉलेज यूनिवर्सिटी में ऐसा ही होता है, विंडोज बेस पे उनके सर्वर्स चलते हैं, कोई भी उनको हैक कर लेता है, डिफेस कर देता है और लिख देता है यू आर हैक्ड बाय दिस पर्सन, और उसके बाद हम उस वेबसाइट को रिकवर कराते हैं. साइबर क्राइम्स की बात करते हैं, बिकॉज बहुत साइबर सिक्योरिटी के बारे में डिस्कस कर लिया हमने, अब बात करेंगे हम साइबर क्राइम्स के बारे में. बिकॉज इस पेंडेमिक में बहुत ज्यादा साइबर क्राइम्स हुए हैं, और ऑलरेडी सर ने प्रीवियस सेशन के अंदर, नितिन पांडे सर जी ने बताया कि कैसे साइबर क्रिमिनल्स इन चीजों का इस्तेमाल करते हैं, कैसे आजकल इन चीजों का यूज करके वो कैसे किसी भी नॉर्मल पीपल को अपना शिकार करते हैं, शिकार बनाते हैं. सो साइबर क्राइम्स बेसिकली इन 2020 अगर हम एनालाइज करते हैं डेटा को, सो नॉर्मल पीपल के साथ सबसे ज्यादा जो फ्रॉड हुआ दैट था KYC. KYC, डू यू नो व्हाट इज KYC? अगर आपको पता है तो आप अपने कमेंट सेशन में लिख सकते हैं, बिकॉज अब मैं थोड़ा सा इंटरेक्टिव सेशन बनाने वाला हूँ, जिसके कमेंट है सबका मैं आंसर दूंगा.
सो केवाईसी क्या होता है आप मेरे को बता सकते हैं, फिर मैं इसके बारे में अच्छा आपको एक ओवरव्यू देता हूं। वेरी नाइस। सो सूर्य प्रकाश ने बताया नो योर कस्टमर। सो नो योर कस्टमर का मतलब होता है कि जो हमारा कस्टमर है उसके बारे में जानना, उससे रिलेटेड हम जो भी डॉक्यूमेंटेशन उसको फुलफिल करना, और देन उसके बाद हम उसी चीज को वेरीफाई करना, लाइक उसका पेमेंट है, उसका पेटीएम है तो उसको वेरीफाई करना केवाईसी के बेस पे, उसके अकाउंट में पैसे आ सके। तो इसी बेस पे साइबर क्रिमिनल्स ने इसका बेनिफिट उठाया और केवाईसी फ्रॉड स्टार्ट किए। तो केवाईसी फ्रॉड क्या हुआ, जो आपकी कस्टमर की डिटेल है उसका इस्तेमाल करके उसके पास कॉलिंग करना, उसके पास उसको परेशान करना कि आपका इतने की लॉटरी निकली है, आपके ये क्रेडिट कार्ड है, इसका क्रेडिट, ये आपका क्रेडिट कार्ड है, ये आपका डेबिट कार्ड है, इसको आप अपडेट कीजिए, ब्लॉक हो गया है। और ये आपको भी पता होगा, अभी रिसेंटली एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था जिसका नाम है जमतारा। तो जमतारा साइबर क्रिमिनल्स का एक बहुत बड़ा स्कैम था और अभी वो यूएस गवर्नमेंट ने उसको डील करने की बात की है कि हम जमतारा के ऊपर डिस्कस करते हैं। सो ये आपके झारखंड जो स्टेट है वहां से ही आपका स्टार्ट हुआ था। इवन गुरुग्राम, फरीदाबाद, नोएडा, यूपी, हर जगह ऐसी चीजें होती है। सो कैसे पता लगेगा, बिकॉज पहली चीज तो केवाईसी में आपका कोई भी ओटीपी नहीं मांगेगा आपसे, केवाईसी में आपको कोई क्रेडिट कार्ड नहीं मांगेगा। यहाँ पे हम अपना कॉमन सेंस यूज करनी पड़ेगी। कॉमन सेंस इज द सेंस विच इज नॉट सो कॉमन। सो ये आपको माइंड में रखना पड़ेगा। तो ये कोई बताएगा नहीं आपको, ये खुद रखना पड़ेगा। ओके, इसके बाद मूवी डाउनलोड अनट्रस्टेड वेबसाइट, ऐसी वेबसाइट का लिंक, मेरे को मूवी चाहिए अभी रिसेंटली केएफजी मूवी आई है या अभी रिसेंटली कोई नई मूवी आई है, मेरे को लिंक भेजिए भाई, तो मैं उसको भेजता हूँ और वो क्लिक करता है और कहीं ना कहीं उसकी कुकीज कैप्चर हो जाती है और आपको बाद में कुकीज के बेस पे आपकी इन्फॉर्मेशन रिट्रीव कर सकता है। इवन आपको फिशिंग का शिकार बना सकता है, यहाँ पे क्लिक कीजिए, यहाँ आपका गूगल लॉगिन होगा, यहाँ से आपको ये मिलेगा। तो 10% इज ऑल द केस ऑफ मूवी अनट्रस्टेड डाउनलोड, दैट इज द अनट्रस्टेड वेबसाइट्स। इसके बाद एप्लीकेशन भी इसमें आती है, अनट्रस्टेड एप्लीकेशन। फिशिंग थ्रू मनी थेफ्ट, इसके थ्रू आपके 25% हुए हैं। फिशिंग मतलब हुबहू फेसबुक का, हुबहू पेटीएम का, हुबहू आरबीआई का, एसबीआई का सेम लिंक बना के उनको बोलेंगे आप इसमें इतना पे कीजिए, आपकी ये चीजें हो जाएंगे और आपको रिकवर मिल जाएगा, आपको पैसे मिल जाएंगे वापस। तो उस केस में फिशिंग हो गई, आपके पैसे चले गए, आपका क्रेडेंशियल चला गया, आपके यूजर नेम पासवर्ड चले गए और आप उस चीज के शिकार बन गए, दैट्स ऑल द साइबर क्राइम। इसके बाद मालवेयर एडवांस लेवल वायरस बोल सकते हैं हम इसको। मालवेयर इज वेरी डेंजरस। मालवेयर के बेस पे हम किसी भी डिवाइस को इन्फेक्ट कर सकते हैं, किसी का कैमरा हैक कर सकते हैं, किसी की कॉल डिटेल निकाल सकते हैं, किसी के एसएमएस डंप कर सकते हैं। सो मालवेयर बड़ी चीज है, ठीक है, तो ये किया जा सकता है। सोशल इंजीनियरिंग मैंने आपको डिस्कस किया, बताया आपको कि सोशल इंजीनियरिंग क्या होती है। इसके बाद साइबर लॉस को जानना बहुत जरूरी है। देर आर मेनी मल्टीपल साइबर लॉस इन आवर इंडिया। सो इंडिया के अंदर दो मोस्ट इंपोर्टेंट साइबर लॉस है, एक्ट है, फर्स्ट वन इज इंडियन एक्ट 2000 और सेकेंड इज इंडियन एक्ट 2008, जिसको हम आईटी एक्ट बोलते हैं, आईटी एक्ट अमेंडमेंट बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर लॉट्स ऑफ साइबर लॉस आर देयर, 65A, 65B, 65C, 71, 45, तो ये सारे आपको पता होने चाहिए, इनकी कितनी सजा होती है, कितना आपको पे करना पड़ सकता है, क्या आपकी चार्ज होते हैं, क्या आपकी पनिशमेंट होती है। सो इनका ध्यान रखिए। साइबर टेररिज्म का भी लो होता है, ठीक है, आइडेंटिटी थेफ्ट का भी होता है, बहुत लॉस होते हैं, तो इनको याद रखिए। सो दैट्स द साइबर हाइजीन रखने का एक बेस्ट मेथोलॉजी है। इसके बाद खुद को बचा के रखिए, प्रोटेक्टिंग योर सेल्फ। कैसे, अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो मैंने आपको सारी चीजें ऊपर डिस्कस कर ली। अब आप एक कंपनी के एम्प्लॉय हो, आप एक कंपनी के ऑथराइज्ड मेंबर हो, आप एक कंपनी के ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव हो, तो उस केस में क्या करोगे, पहली चीज ट्रेनिंग दीजिए अपने जो आपके नीचे हैं, जो आपके जूनियर्स हैं, उनको रिकग्नाइज कीजिए जो आप रिक्वेस्ट आ रही इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है, क्या वो अप्रोप्रिएट है, अगर नहीं है इनअप्रोप्रिएट है तो मत कीजिए उसका यूज। अपनी कॉर्पोरेट सिक्योरिटी की ओनरशिप लीजिए। इसके बाद रिस्क और इम्पैक्ट को समझिए, सिक्योरिटी ब्रीचेस से रिलेटेड, सोशल इंजीनियरिंग अटैक्स के बारे में जानिए, पासवर्ड मैनेजमेंट कीजिए, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का यूज कीजिए और फिजिकल सिक्योरिटी इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट। कंपनी में ऐसे लैपटॉप छोड़ देते हैं, कंपनी में ऐसे डिवाइसेस छोड़ देते हैं, दैट इज कॉल्ड BYOD, ब्रिंग योर ओन डिवाइस, एक पॉलिसी होती है, और
उस बेस पे कोई भी आपके सिस्टम को एक्सेस करके आपका पासवर्ड निकाल सकता है, आपके सेव्ड और पासवर्ड निकाल सकता है, बहुत चीजें हैं। गूगल आपके पासवर्ड सेव कर लेता है, गूगल आपकी हर चीज रखता है। इवन बात करें हम व्हाट्सएप सिक्योरिटी पॉलिसी की, तो आपको पता होगा अभी कितना बवाल चल रहा है इस बात को लेके, लोग ट्रांसफर कर रहे हैं सिग्नल पे, टेलीग्राम पे, हर चीजों पे। तो रीजन इज दैट बिकॉज जो हमारा डेटा है वो आजकल ऑयल हो चुका है, कोई भी उसको यूज कर लेता है और उसी बेस पे हमारा कहीं ना कहीं डेटा सेल हो जाता है, डार्क वेब पे, डीप वेब पे। मेन बात यह है, ओके, सो यू जस्ट अंडरस्टैंड अबाउट इट, व्हाट इज द फिजिकल सिक्योरिटी, व्हाट इज द डेटा कॉम्प्रोमाइज, कैसे होता है, और सोशल नेटवर्किंग साइट पे अपनी चीजों को प्राइवेट रखिए, ज्यादा चीजें शेयर मत कीजिए। बिकॉज अभी रिसेंटली एक ऑर्गेनाइजेशन ने शेयर किया था कैसे एक फोटो के बेस पे आपकी इन्फॉर्मेशन लीक होती है। सो ये कर सकते हैं आप, नो वरी, नो प्रॉब्लम अबाउट इट। और इसके बाद अब क्यू एन ए सेशन करते हैं हम, और आपको कोई भी इश्यू हो, कोई भी डाउट हो, सो दिस आर माई सोशल मीडिया हैंडल्स, चौधरी पवन सोलो नाम आप डालते हो सोशल मीडिया पे, ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, कहीं पे भी, फेसबुक, तो आपको ये मिल जाएगा, आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हैं। इस फॉर्म को जरूर फिल कीजिए आप, bit.ly/askpavan। आपको कोई भी क्वेश्चन है, आपको कोई भी हेल्प चाहिए, आपको कोई भी किसी चीज की भी नीड है, आपको इंटर्नशिप से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन, बिकॉज मैं पर्टिकुलरली सबकी तो हेल्प नहीं कर पाऊंगा अभी, बट आप इससे इंटरकनेक्टेड हो सकते हैं। ये मेरी मेल आईडी है, दैट्स द सिक्योर मेल आईडी, hackercps@protonmail.com, जो कि इंक्रिप्शन है, और आप ऐसी मेल आईडी यूज कीजिए जो इंक्रिप्टेड होती है, जीमेल, याहू, ये इतनी सिक्योर नहीं है। सो अभी मैं आपके सभी क्वेश्चन के आंसर दे रहा हूँ, आई होप आपको अच्छा लगा होगा, और मैम ने अभी फीडबैक फॉर्म भेजा है, आप उसको जरूर फिल कीजिएगा, बिकॉज आपको सर्टिफिकेट वहीं से मिलेगा। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट, सर ड्यू टू 26 जनवरी वो नहीं हो पाया, नो प्रॉब्लम, पार्टिसिपेंट आर रिक्वेस्टेड टू फिल दिस फॉर्म, यस मस्ट फिल दैट। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट, इंटर्नशिप कैसे ले सकते हम डिजिटल फोरेंसिक में और डिजिटल साइबर सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में। सो इंटर्नशिप में क्या होता है, जो ट्रेनर्स होते हैं, जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, जो कि अलग अलग होती है, पुलिस डिपार्टमेंट की होती है, तो उनका एक पोर्टल होता है। लाइक मैं बात करूं, आई एम फ्रॉम बेसिकली रेवाड़ी एरिया, सो माय नियर एरिया इज गुरुग्राम पुलिस। सो गुरुग्राम पुलिस साइबर सेल के जो ट्विटर हैंडल्स हैं, गुरुग्राम पुलिस के जो इंस्टाग्राम हैंडल्स है, वहां पे अपडेट रहिए, सबसे ज्यादा लोग ट्विटर पे करते हैं, और इसके बाद आप उनके एडवाइजरी से ऐड हो सकते हो, लाइक देयर आर डिफरेंट पीपल, रक्षित टंडन सर, नितिन पांडे सर, इसके अलावा संतोष खड़सरे सर, देयर आर लॉट्स ऑफ पीपल इन साइबर सिक्योरिटी डोमेन जो कि आपको फोरेंसिक डिपार्टमेंट से भी कनेक्टेड होते हैं, तो उनके ट्विटर हैंडल्स को भी फॉलो कीजिए, बिकॉज ऐसे लोग बहुत अपडेट करते हैं, ओके। सो इस केस में आपकी बहुत हेल्प हो सकती है, इवन मैं भी अपनी स्टोरीज पे ऐड करता रहता हूँ चीजें, सो आई जस्ट ड्रॉप माई इंस्टाग्राम हैंडल देयर, और मेरा लिंक्डइन मैंने आपको शुरू में बता दिया था, आप उससे भी कनेक्ट हो सकते हो, और जो मैंने आपको फॉर्म ये भेजा है फिल करने के लिए bit.ly/askpavan, इससे मैं आपको हर चीजें प्रोवाइड कर सकता हूँ, और हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है मिशन आईटी एजुकेशन, जिसपे हम वेबिनार और ट्रेनिंग्स फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं, सो उस बेस पे भी आपको काफी हेल्प मिल सकती है, ओके। सो इंटर्नशिप मैंने रिसेंटली लॉकडाउन के अंदर 5 इंटर्नशिप की है, सारे पुलिस के साथ की है। I'm doing internship with Noida Police Cyber Cell, Gurugram Police Cyber Cell, MP Police also having in project, also in different department also. So आप कर सकते हो, आपके अंदर ability होनी चाहिए, आपको basics पता होनी चाहिए cyber security के, requirement बस यही होती है। So that's my Instagram handle, आप मेरे को follow कर सकते हो, जिसकी story में मैं आप बहुत important चीजें डालता हूँ, बहुत resources डालता हूँ, और even आप Telegram के बारे में आप जानते हो, बिकॉज टेलीग्राम अभी रिसेंटली बहुत एक्टिव हो चुका है, तो यहाँ पे आपको साइबर सिक्योरिटी, इथिकल हैकिंग और साइबर अवेयरनेस से रिलेटेड चीजें आपको मिल जाएंगी। सो यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी चीजें आपको CH सर्टिफाइड इथिकल हैकिंग, OSCP ऑफेंसिव सर्टिफाइड सिक्योरिटी प्रोफेशनल जैसे कंटेंट भी आपको मिल जाएंगे, सो दैट्स गुड थिंग फॉर यू। और जो मैंने आपको बिटली का जो लिंक दिया है उसमें अपना फीडबैक जरूर देना, बिकॉज मेरे को अच्छा लगा आप लोगों से इंटरेक्ट होके, 100 पीपल्स आर देयर, सो दैट्स द गुड थिंग फॉर मी, और मैं भी अभी सीख ही रहा हूँ इस स्टेज में, और आई ऑल्सो हैव ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन,
सो जो हम प्राइवेट ट्रेनिंग्स देते हैं एज पर इंटरव्यू, आपका इंटरव्यू लेके अगर आपके अंदर एबिलिटी है सो हम आपको जरूर ट्रेन करेंगे. सभी को हम नहीं करते बिकॉज हर पीपल का अपना एक पर्सपेक्टिव होता है. सब हैकिंग को ब्लैक हैट के लिए लेना चाहते हैं, किसी का अकाउंट हैक करने के लिए, तो हम सिर्फ इथिकली कराते हैं, पेनिट्रेशन टेस्टिंग के बारे में बताते हैं. ओके, सो गुरुग्राम पुलिस साइबर सेल का जो पोर्टल है दैट्स एट द रेट गुरुग्राम पुलिस एट द रेट डीपी रेवाड़ी एट द रेप एट द रेट नोएडा पुलिस. तो ये चीजें हैं, आप ऐसे फाइंड आउट कर सकते हो. यहाँ पे आपको सारी चीजें मिल जाएंगी और दैट्स द गुड थिंग. सर व्हाट आर द प्रिकॉशंस वी शुड टेक फॉर ऑनलाइन बैंकिंग ट्रांजैक्शन, हाउ टू कीप बैंक सिक्योर अकाउंट, वेरी नाइस क्वेश्चन. सो इस केस में आप क्या कर सकते हैं, फर्स्ट थिंग इज दैट आप किसी भी बाहर साइबर जो आपके कैफे होते हैं वहां पे अपना बैंकिंग ट्रांजेक्शन मत कीजिए. आपको एक मैं बहुत बेस्ट चीज बता रहा हूँ, आप जब भी कोई चीजें करो तो इनकॉग्निटी मोड जरूर यूज कीजिए. अभी सपोज मैं इनकॉग्निटी मोड यूज करता हूँ तो उसके अंदर मेरे पासवर्ड सेव नहीं होते, मेरी कुकी सेव नहीं होती, मेरी हिस्ट्री सेव नहीं होती, और सेव नहीं होगी तो आगे वाले को पता ही नहीं लगेगा मैंने क्या एक्सेस किया. और आप ओएस की यूज कीजिए, ओएस के स्टैंड फॉर ऑन स्क्रीन कीबोर्ड. आप टाइप करोगे विंडो प्लस आर करके अपने उसके अंदर सिस्टम में, अगर आप विंडोज यूज करते हो आप राइट डाउन करो विंडो प्लस आर रन कमांड में ओएसके, ओएसके स्टैंड फॉर ओपन ऑन स्क्रीन कीबोर्ड. उसमें क्या होता है, अगर क्रिमिनल ने आपका साइबर क्रिमिनल्स ने या हैकर्स ने आपका सिस्टम हैक कर रखा है तो वो की लॉगर्स नहीं कर सकता, की लॉग नहीं कैप्चर कर सकता, तो वो आपके स्क्रीन पे होंगे, आप क्लिक करोगे तो आपको वो शो हो जाएगा. सो ओएसके यूज कर सकते हो, इनकॉग्निटो मोड यूज कर सकते हो, अपने पासवर्ड को सेव मत कीजिए, मैंने बताया पासवर्ड मैनेजर यूज कर सकते हो, आप राइट डाउन कर सकते हो और अपनी चीजों को इनक्रिप्टेड तरीके से लिखिए. फॉर एग्जांपल मेरा नाम है पवन चौधरी तो मैं इसको लिख सकता हूँ P4W4N, फिर उसके बाद में उसको ऐसे लिख सकता हूँ जो मेरे को दिखे, जिसको हम लीट कोड बोलते हैं हैकिंग लैंग्वेज में. तो आप ऐसे यूज कर सकते हो, ऐसे यूज कर सकते हो, पी कौन से नंबर पे आता है लिख दिया, A1 पे आता है, इस टाइप से आप यूज कर सकते हो. VPN यूज कर सकते हो आप, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स, इसके बाद इनक्रिप्टेड टनल्स यूज कर सकते हो आप. देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग आर देयर. आई एम अ डिजिटल फोरेंसिक स्टूडेंट आफ्टर माय एजुकेशन, शुड आई अप्लाई फॉर द गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट, दैट्स द गुड थिंग. आप डिजिटल फोरेंसिक स्टूडेंट हो, अभी दिल्ली पुलिस ने अभी एक पोर्टल लॉन्च किया है और दिल्ली पुलिस ने अभी एक न्यूज भी निकाली, हमें डिजिटल फोरेंसिक एक्सपर्ट्स की नीड है, तो आप वहां पे अप्लाई कर सकते हो. अगर आपको कोई हेल्प चाहिए यू कैन पिंग मी, मैंने आपको लिंक दे दिया है bit.ly/askpavan, जहां पे आप आओगे और मैं आपसे इंटरकनेक्ट हो जाऊंगा. ओके, जस्ट वेट अ मिनट, आई जस्ट सो यू लिंक. किसी को एरर आ रहा है तो गूगल क्रोम से ओपन कीजिएगा तो आपको ऑटोमेटिकली आ जाएगा. जस्ट वेट अ मिनट. ओके, और किसी का क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं मेरे से. ज्यादा से ज्यादा वेबिनार अटेंड कीजिए जहां से आपको हेल्प मिलेगी. ये वाला लिंक है जो मैंने सेंड किया है, सो इस पे आप जस्ट क्लिक करोगे आपको एक्सेस मिल जाएगा. आप अपने इंटरेस्टेड फील्ड बताइए कि आपको फोरेंसिक में इंटरेस्ट है, बग बाउंटी में इंटरेस्ट है, वेब एप्लीकेशन पेनिट्रेशन टेस्टिंग में इंटरेस्ट है, वेबिनार्स में इंटरेस्ट है, तो हम आपको प्रोवाइड करेंगे. मेरे पास 3 ग्रुप्स हैं जिसमें ऑलमोस्ट एक ग्रुप में 250 पीपल्स आर देयर. सो मैं ऐसे अपनी एजुकेशन को स्प्रेड कर रहा हूँ, ऐसे अपनी अवेयरनेस प्रोवाइड कर रहा हूँ, यही है. और मैं भी आपकी तरह स्टूडेंट हूँ एज वेल एज प्रोफेशनली भी मैं वर्क कर रहा हूँ. सो थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी गलगोटिया यूनिवर्सिटी. थैंक यू फॉर ऑल द प्रिंसिपल मैम एंड ऑल द मैनेजर एंड ऑल द टीम साइबर सिक्योरिटी. Thank you so much, sir, for sharing such in-depth knowledge about digital forensics with us. Thank you. So with this, we have come to an end of the first day. Hope you all have enjoyed all the interactive training sessions and learned a lot. Now we will resume day 2 tomorrow at 10 a.m. My humble request to you all is to join 15 minutes early so that we can start early and gain more knowledge. With that, thank you so much. Jai Hind, Jai Bharat. Jai Hind, Jai Bharat. Okay, guys.
Have a good day. Bye. Take care. Thank you, Pawan sir. जी गुरु जी